वाहगुरु जी की फतेह। वाह श्री भगवती जी की। पाठशाही 10वें श्री भगवती जी सहाय प्रथम भगवती समर्थ गुरु नानक लिवे त्याय फिर गुरु अंगद ते अमरदास रामदास होई सहाय अर्जन हर गोबिंद नाम सुमिरहु श्री हरि राय श्री गुरु कृष्ण जी की जय। जय कृष्ण चंद्र जय। तेग बहादुर सिमरिया करना निदा वह धार सब ताई और सहाय दसवें पातशाह श्री गुरु गोबिंद सिंह जी सब ताई और सहाय दसवें पातशाह जी जो श्री गुरु ग्रंथ साहब जी दे पाठ के दर दा ध्यान करके पातशाह जी बोलो जी वाहेगुरु। ਪੰਜਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਤਿਉਹਾਂ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਚਾਲਿਆਂ ਮੁਕਤਿਆਂ ਅੱਠਿਆਂ ਜਪਿਆਂ ਤਪਿਆਂ ਜਪਿਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਮ ਜਪਿਆ ਵਣ ਛੱਤਿਆਂ ਦੇ ਲੈ ਕੇ ਗਾਏ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦੇ ਕੀਤਾ ਇਹਨਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਸਟੇਰਿਆਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਕੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਸਿੰਘਣੀਆਂ ਨੇ ਧਰਮ ਸਹਿਤ ਬਨ ਬਨ ਕਢਾਏ ਕੋਪੜੀਆਂ ਲਵਾਈਆਂ ਆਰਿਆਂ ਨਾਲ ਚਿਰਾਏ ਦੇ ਸਕੂਕੇ ਸਾਸ ਪਾਸਾਂ ਨਾਲ ਲਗਾਏ ਧਰਮ ਨੇ ਹਾਰਿਆ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਲਈ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਤਿੰਨਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਕੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਪੰਜਾਂ ਤਖਤਾਂ ਸਰਬੱਤ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਕੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਸਿੱਖ ਮੈਂ ਸਰਬੱਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੀ ਅਰਦਾਸ ਹੈ ਜੀ ਸਰਬੱਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਚਿਤਾਵਾ ਚਿਤਾਵਨ ਕਾ ਸਿੱਖਾ ਸਰਬ ਤੋਂ ਕੋਵੇ ਜਹਾਂ ਜਹਾਂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਤਾਂ ਤਾਂ ਰੱਖਿਆ ਰਿਹਾ ਦੇਖ ਕੇ ਖੁਦੇ ਵਿਰਧ ਕੀਤਾ ਪੰਚੀ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਾਰੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਤੇ ਬੋਲ ਬਾਲਾ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਸਿਕਾਨੋ ਸਿੱਖੀ ਦਾਨ ਰਹਿ ਦਾਨ ਵਿਵੇਕ ਦਾਨ ਉਤਸ਼ਾਹ ਦਾਨ ਭਰੋਸਾ ਦਾਨ ਦਾਨਾ ਸਿਰ ਦਾਨ ਨਾਮ ਦਾਨ ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਜੀ ਦੇ ਇਸ਼ਨਾਨ ਚੁੱਕਿਆ ਚੰਡੇ ਗੁੰਗੇ ਜੁਗੋ ਜੁਗੋ ਟਲ ਧਰਮ ਕਾ ਜੈਕਾਰ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਤੇ ਬੋਲ ਬਾਲਾ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਕੰਧਾ ਮਨ ਨਿਵਾ ਮਤ ਉੱਚੀ ਪਟ ਪਾ ਰੱਖਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਦੇ ਨਿਵਾਣਿਆਂ ਦੇ ਮਾਨ ਸੱਚੇ ਪਿਤਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਆਪ ਦੇ ਗੁਰੂ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਅਰਦਾਸ ਹੈ ਜੀ ਅੱਖਰ ਵਾਦਾ ਕਾਟਾ ਪੁੱਛਿਤ ਮਾਫ ਕਰਨੇ ਹੈ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਗੁਰੂ ਦੁਆਰਾ ਤੇਜਰ ਕੋਟ ਲਾੜਾ ਦੀ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਕਬੂਲ ਕਰਨਾ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਹਾਇਤਾ ਕਰਨਾ ਸਹੀ ਪਿਆਰੇ ਮੇਲ ਜੀ ਨਾ ਮਿਲਿਆ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਚੇਤਾ ਵਾ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਤੇਰੇ ਭਾਣੇ ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸੱਜਣ ਸੱਚਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਾਹੋ ਜਿਸ ਪਾਸ ਬੈਠਿਆ ਸੋਈ ਹੈ ਸਭਨਾਂ ਦਾ ਵਿਸਾਹੋ। अंग नंबर 956 955 955 लोक महला पहला वेल पिंजाया कट बुनाया कट कट कर खंग चढ़ाया लोहा वड्डे दर्जी पाड़े सुई धागा सीवै ਇਹ ਪਤ ਪਾਟੀ ਸਿਫਤੀ ਸੀ ਪੈ ਨਾਨਕ ਜੀਵਤ ਜੀਵੈ ਹੋਏ ਪੁਰਾਣਾ ਕੱਪੜ ਪਾਟੈ ਸੂਈ ਧਾਗਾ ਗੰਢੈ ਮਾਹੂ ਭੱਖੂ ਤੇ ਚਲੈ ਨਾਹੀ ਭਈ ਮਹਤ ਪਿਛ ਗੰਢੈ ਸੱਚ ਪੁਰਾਣਾ ਹੋਵੇ ਨਾਹੀ ਸੀਤਾ ਕਦੇ ਨ ਪਾਟੈ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚਾ ਸੱਚਾ ਪਿੱਤਰ ਜਾਤੀ ਜਾਪੈ ਮਹਲਾ ਪਹਿਲਾ ਸੱਚ ਕੀ ਕਾਤੀ ਸੱਚ ਸਭ ਸਾਰ ਭਾਰਤ ਕਿਸਤੀ ਅਪਰ ਅਪਾਰ ਸਭ ਦੇ ਸਾਣ ਰਖਾਈ ਲਾਏ ਗੁਣ ਕੀ ਹੈ ਕੈ ਵਿੱਚ ਸਮਾਏ ਇਸਕਾ ਕੁੱਠਾ ਹੋਵੇ ਸੇਖ ਲੋਹੂ ਲਭ ਮਿੱਥਾਵੇ ਹੋਏ ਹਲਾਲ ਲਗੈ ਹਕ ਜਾਏ ਨਾਨਕ ਦਰ ਦੀਦਾਰ ਸਮਾਏ ਮਹਲਾ ਪਹਿਲਾ ਕਮਰ ਕਤਾਰਾ ਬੰਕੜਾ ਬੰਕੇ ਕਾ ਅਸਵਾਰ ਗਰਬ ਨ ਕੀਜੈ ਨਾਨਕ ਮਤ ਸਿਰ ਆਵੈ ਭਾਰ ਪੌੜੀ ਸੋ ਸਤ ਸੰਗਤ ਸਬਦ ਮਿਲਾ ਜੋ ਗੁਰਮੁਖ ਚਲਾ ਸਚ ਧਿਆਇਨ ਸੇ ਸਚੇ ਜਿਨ ਹਰ ਫਰਤ ਧਨ ਪਲੈ ਭਗਤ ਸੋਹਨ ਗੁਣ ਗਾਵ ਦੇ ਗੁਰਮਤਿ ਅਚਲੈ
रतन विकार मन वस्या गुरु के शबल पलाय आते मेल मिलाए दा आते देवड़े आई। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। रतन विचार तो मन वस्या गुर के शब्द पले आपे मेल मिलाए दा आपे देवड़े आए। श्लोक महला पहला। वेल तिन जाया कट गुणाया कट कट कर कुंभ चढ़ाया। दिव्याख्या। लोक महला पहला। वेल तिन जाया कत बुनाया कट कुट कर कुंभ चढ़ाया। लोहा वडे दर्जी पाड़े सुई तागा सीवे ये पद पाटी सिद्धि सीता नानक जीवत जीवे। रूम वेलने विच वेल के पिंजाईदा है कट के कपड़ा मंगाईदा है। इस दे चुपे करके तो ले कुंभ ते चढ़ाईदा है। इस कपड़े नू कैंची पतरदी है दर्जी इस नू पाड़दा है ते सुई तागा चिंदा है। जिवें एक पटिया पाड़िया होया कपड़ा सुई तागे नाल सीत जांदा है तिवें ही ये नानक मनुख दी गुआची होई इज्जत प्रभु दी सिर सलाह करन नाल फिर बन आउंदी है। ते मनुख सुचजा जीवन गुजारन लग पैंदा है। होए पुराणा कपड़ पाटा सुई तागा गंडा माहू पखु के चला नाही पढ़ी महत कुछ हंडा। सच पुराणा होवे नाही सीता कदे न पाटा नानक साहब सच्चो सच्चा पिचर जाती जाता। कपड़ा पुराणा होके पाट जाता है सुई तागा इसनों बन देता है पर एक बंडिया होया पुराणा कपड़ा कोई महीना अदा महीना कमदा नहीं सिर्फ पड़ी दो पड़ी थोड़ा चिर ही बनता है। पर प्रभु का नाम रूप पटोला कदे पुराना नहीं हुंदा सीता होया कदे पाड़दा नहीं उस प्रभु नाल जुड़िया होया मन उस तो टुटदा नहीं। ये नानक प्रभु प्रसन्न सदा कायम रहने वाला है पर इस दल दी ता ही समझ पैंदी है जे उसनों सुमरिए। अंग नंबर 956 956 महला पहला। सच की पाती सच सब सार काड़ किसकी अपरकार सब दे साण रखाई लाए गुण की है कैर समाए। इसका कुठा होवे शेख लोहू लब लिखावे कोई हला लगा हक जाए नानक दर्दी दास माए। जे प्रभु दे नाम दी छुरी होवे प्रभु दा नाम ही उस छुरी दा सारा लोहा होवे। उस दी छुरी दी काढ़त बहुत सुंदर हुंदी है। ये छुरी सतगुर दे शब्द दी साड़ ते रख के तेज कीती जांदी है ते प्रभु दे गुणां दी म्यान विच टिकी रहिंदी है। जे शेख इस छुरी दा कुठा होया कुठिया होए जे शेख इस छुरी दा कुठा होया होवे भाव जे शेख दा जीवन प्रभु दे नाम सतगुरु दे शब्द ते प्रभु दी सिर सलाह विच पड़िया होया होवे तां उस दे अंदरों लंब रूप लहू जरूर निकल जांदा है। इस तरह हलाल हो के कुठा जा के ओ प्रभु विच जुड़ा है ते हे नानक प्रभु दे दर ते पकड़ के उस दे दर्शन विच लीन हो जाता है। महला पहला। कमर कटारा बम पुड़ा बम ते का असवार गर्भ न कीजे नानका मत सुर आवे पार।
लंक दुआले सोनी जही पठार होवे ते सोने कोले दा सवार होवे फिर जी हे नानक मान ना करिए की पता है मस्तान सिर भार डिग पाए पौड़ी। सो सत्संगत शब्द मिला जो गुरमुख चला सच प्यायन से सच्चे दिन हर खरच तन पल्ला भगत सोहन गुण गाव दे गुरमत अचला रतन विचार मन वस्या मिलते शब्द भला आपे मेल मिलाए दा आपे दे वडिआई। जो मनुख गुरु दे हुक्म विच जुड़दा है वो साख समझ जा के गुरु दे शब्द विच जुड़दा है। जिन्हां मुरखां दे पले प्रभु दा नाम रूप धन है जिंदगी दे सफर लई फर्क है उसदा कायम रहने वाले प्रभु नूं सिमरदे हन ते उसे दा रूप हो जाते हैं। बंदगी करन वाले बंदे प्रभु दे गुण गाते हन ते सोहने लगते हैं सतगुरु की मत लै के वो अडोल हो जाते हैं। सतगुरु के सोहने शब्द की राही उन्हां दे मन विच प्रभु दे श्रेष्ठ नाम की विचार आ वसदी है। भगत जनां नूं प्रभु आप ही अपने विच मिलांदा है आप ही उन्हां नूं शोभा दिंदा है। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। यह अज का हुक्मनामा अज का वाक हुण असीं सहज पाठ पढ़ांगे व्याख्या दे नाल अंग नंबर 80 नंबर 80। मन प्यारिया जियो मित्रा कर संतां संग निवासो। मन प्यारिया जियो मित्रा हर नाम जपत प्रगासो। सिमर स्वामी सुखैगामी सगली पुनिया पुरबे कमाए श्री रंग पाए हर मिले श्री चुनिया। अंतर बाहर सर्वत रविया मन उपजया विश्वास हो। नानक सिख दे मन कीर्तन कर संतां सब संग निवासो। हे प्यारे मन हे मित्र मन गुरमुखां दी संगत विच आपणा बहन खलोण बना। हे प्यारे मन हे मित्र मन गुर मुखां दी संगत विच परमात्मा दा नाम जपिया अंदर आत्मक चानण हो जाता है। सुख अपराण अपराण वाले मालक प्रभु नूं सिमरिया शरीरां इच्छावां पूरियां हो जांदियां हन। पहले जन्म विच कीती नेक कमाई दे संस्कारां अनुसार चिर दा विछुड़िया लक्ष्मी पति प्रभु फिर मिल पैंदा है। हे भाई गुरमुखां दी संगत विच रह के सिमरन कीत्या मन विच ते निष्ठा बन जाता है निश्चा बन जाता है कि परमात्मा जीवन दे अंदर बाहर हर थां व्यापक है। हे प्रीतम मन नानक तेनू सिख्या दिंदा है गुरसिखां दी संगत विच कृपा कर। मन प्यारिया जियो मित्रा हर प्रेम भगत मन लीना। मन प्यारिया जियो मित्रा हर जल मिल जीवे मीना। हर पी अगाने अमृत बाने सर्व सुखा मन उठे। श्रीधर पाए मंगल गाए पुन्नी सतगुरु पुठे। लड़ली ने लाए ना निज पाए ना सर्व विखा कर दीना। नानक सिख संत समझाई हर प्रेम भगत मन लीना। हे मेरे प्यारे मन मेरे मित्र मन जिस मनुख का मन परमात्मा दी प्रेम भगती विच मस्त रहा है। हे प्यारे मित्र मन वो मनुख परमात्मा नु मिल के इं आत्मक जीवन हासिल करता है जिमें मच्छी पानी नु मिल के जीवन है।
जी प्रसन्नता दा पात्र बन के जेड़ा मनुख परमात्मा दी सिफत सलाह दी आत्मक जीवन देण वाली बाणी रूप पानी पी के माया दी तिरे वलों रज जांदा है, उसके मन विच सारे सुख आ वसदे हन। ओ मनुख लखमीपति प्रभु दा मेल हासिल कर लैंदा है, प्रभु दी सिफत सलाह दे गीत गाँदा है, उस दियां सारियां इच्छावां पूरियां हो जांदियां हन। ये नानक जिस मनुख नूं संत जनां ने परमात्मा दे सिमरन दी सिक्ष्या समझा दित्ती है, उसका मन परमात्मा दी प्रेम भगती विच लीन रहिंदा है। उस नूं ठाकुर ने अपने पल्ले ला लिया है, ठाकुर पासों उस नूं माना नौ ही खजाने मिल गए हन, क्योंकि ठाकुर ने उस नूं अपना नाम दे दिता है, जो मानव भगत दा सारा ही धन है। श्री राग कीर्तन महला पंजवा, एक ओंकार सतगुर प्रसाद दुखना हठ मजा हो माकिरी पसे क्योंदी दार, संत शरणाई लभणे नानक प्राण आधार, संत चरण कमल सिंह प्रीत प्रीत संतन मन आवै जियो, दुतिया भाव विपरीत अनीत दासा ना पावै जियो, दासा ना पावै निंदर सावै इक किन धीरज क्यों करै, ना गहू ना तन मन ही ना जल बिन मछली जियो मरै, मिल मेरे प्यारे कान धारे गुण साध संग मिल गावे, नानक के स्वामी तार अनुग्रह मन तन अंक समावे, मेरा प्यारा प्रभु पति मेरे हृदय विच वसदा है, पर उसका दीदार किवें होए, हे नानक ओ प्राणा दा आसरा प्रभु संत जना दी शरण प्यार ही लगदा है। संत परमात्मा ने सोने चरणा नाल प्यार पाए रखन दी मर्यादा संत जनां दे मन विच ही वसदी है, परमात्मा तो बिना किसे होर नाल प्यार पाना संत जनां नूं उल्टी रीत जापदी है, नीते दे उल्ट प्रतीत हुंदी है, प्रभु दे दासां नूं इह पसंद नहीं आउंदी। परमात्मा दे दर्शन तो बिना कोई होर जीवन जुगत परमात्मा दे दासां नूं चंगी नहीं लगदी, परमात्मा दा दास परमात्मा दे दर्शन तो बिना एक पल भर भी धीरज नहीं कर सकदा। दास दा मन दास दा तन प्रभु दे नाम तो बिना लिस्सा हो जाता है, नाम तो बिना उसनूं आत्मक मौत आ गई जापदी है, जिवें मच्छी पानी तो बिना मर जाती है। हे मेरे प्यारे प्रभु, हे मेरी जिंद दे आसरे प्रभु, मैनू अपने दास नू मिल तां के तेरा दास सार संगत विच मिल के तेरे गुण गा सके, हे नानक दे प्रसन्न प्रभु मेहर कर तां के तेरा दास नानक मन दी राही तन दी राही तेरी गोद विच ही समाया रहे। दखना सोहंदड़ो हब ठाए कोई न दिसे दूजड़ो, खुलड़े कपाट नानक सतगुर भेट दे चंद, तेरे बचन अनुपकार संतन आधार बाणी विचारी जियो, सिमरत सास गिरास पूरन विश्वास क्यों मनो विसारी जियो, क्यों मन हो विसारिये नमक नहीं तारिये, गुणवंत प्राण हमारे मन वांछित भर देते हर स्वामी, जीव की दुर्था सारे नाथ के नाते सर्व के साथे, जप जुए जन्म ना हारिये, नानक की बेनती प्रभु का कृपा कर कौजल तारिया। हे नानक गुरु नूं मिलिया माया दे मोह नाल मनुख दी बुद्धि दे बंद होए,
ਕਵਾੜ ਖੁੱਲ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਤੇ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਹਰੇਕ ਥਾਂ ਵਿੱਚ ਵਸ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਸੋਭ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਕੋਈ ਵੀ ਜੀਵ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਦਿਸਦਾ ਜੋ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੋਂ ਵੱਖਰਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਹੋਵੇ। ਸ਼ਾਂਤ। ਹੇ ਸੁੰਦਰ ਪ੍ਰਭੂ, ਹੇ ਬੇਅੰਤ ਪ੍ਰਭੂ, ਹੇ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਆਸਰੇ ਪ੍ਰਭੂ, ਸੰਤਾਂ ਨੇ ਤੇਰੀ ਸਿੱਖ ਸਲਾਹ ਦੇ ਬਚਨ ਵਿਚਾਰੇ ਹਨ, ਤੇਰੀ ਸਿੱਖ ਸਲਾਹ ਦੀ ਬਾਣੀ ਵਿਚਾਰੀ ਹੈ, ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਵਸਾਈ ਹੈ। ਸਵਾਸ ਸਵਾਸ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਸਿਮਰਦਿਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਪੂਰਾ ਭਰੋਸਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਨਾਮ ਕਦੇ ਵੀ ਮਨ ਤੋਂ ਭੁਲਾਉਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ। ਹੇ ਗੁਣਾਂ ਦੇ ਸੋਮੇ ਪ੍ਰਭੂ, ਹੇ ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਜਿੰਦ ਜਾਨ ਪ੍ਰਭੂ, ਸੰਤਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਭਰੋਸਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਕਦੇ ਵੀ ਮਨ ਤੋਂ ਭੁਲਾਉਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ। ਲਖ ਅੱਖ ਦੇ ਝਮਕਣ ਜਿਤਨੇ ਸਮੇਂ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਮਨ ਤੋਂ ਪਰੇ ਹਟਾਉਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਨਿਸ਼ਚਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮਾਲਕ ਪ੍ਰਭੂ ਮਨ ਇੱਛਤ ਫਲ ਬਖਸ਼ਦਾ ਹੈ ਤੇ ਹਰੇਕ ਜੀਵ ਦੀ ਪੀੜਾ ਦੀ ਸਾਰ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਹੇ ਨਾਥਾਂ ਦੇ ਨਾਥ ਪ੍ਰਭੂ, ਹੇ ਜੀਵਾਂ ਦੇ ਅੰਗ ਸੰਗ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਪ੍ਰਭੂ, ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਜਪ ਕੇ ਮਨੁੱਖਾ ਜਨਮ ਕਿਸੇ ਜੁਆਰੀਏ ਵਾਂਗ ਜੂਏ ਦੀ ਬਾਜੀ ਵਿੱਚ ਵਿਅਰਥ ਨਹੀਂ ਗਵਾਇਆ ਜਾਂਦਾ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਪਾਸ ਨਾਨਕ ਦੀ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਹੈ, ਹੇ ਪ੍ਰਭੂ ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਦੇ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਸਮੁੰਦਰ ਤੋਂ ਪਾਰ ਲੰਘਾ। ਅੰਗ ਨੰਬਰ 81। ਦਖਣਾ ਤੂੜੀ ਮੱਝਣ ਸਾਧਕੇ ਸਾਈ ਕੀਏ ਕਿਰਪਾਲ, ਲੱਦੇ ਹੱਬੇ ਥੋਕੜੇ ਨਾਨਕ ਹਰਿ ਧੰਨ ਮਾਲ, ਚੰਦ ਸੁੰਦਰ ਸੁਆਮੀ ਧਾਮ ਭਗਤ ਵਿਸਰਾਮ ਆਸਾ ਲਗ ਜੀਵ ਤੇ ਜੀਓ, ਮਨ ਤਨੈ ਗਲਤਾਨ ਸਿਮਰਤ ਪ੍ਰਭ ਨਾਮ ਹਰਿ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਵ ਤੇ ਜੀਓ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਹਰਿ ਪੀਵ ਤੇ ਸਦਾ ਫਿਰ ਜੀਵ ਤੇ ਵਿਖੇ ਬਨ ਫੀਕਾ ਜਾਣਿਆ, ਹੇ ਕਿਰਪਾਲ ਗੋਪਾਲ ਪ੍ਰਭ ਮੇਰੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਨਿਧ ਮਾਨਿਆ, ਸਰਬਸਵ ਸੁਖ ਆਨੰਦ ਧਨ ਪਿਆਰੇ ਹਰ ਰਤਨ ਮਨ ਅੰਤਰ ਸੀਵ ਤੇ, ਇਕ ਤਿਰ ਨਹੀਂ ਵਿਸਰੇ ਪ੍ਰਾਨ ਅਵਧਾਰਾ, ਜਬ ਜਬ ਨਾਨਕ ਜੀਵ ਤੇ ਲਖਣਾ, ਜੋ ਤਾਂ ਕੀਨੇ ਆਪਣੇ ਤਿਨਾ ਕੂ ਮਿਲਿਓ, ਆਪੇ ਹੀ ਆਪ ਮੋਇਓ, ਜਸ ਨਾਨਕ ਆਪ ਸੁਣਾਇਓ। ਸੰਤ ਇਹ ਨਾਨਕ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵੱਡ ਭਾਗੀਆਂ ਉੱਤੇ ਖਸਮ ਪ੍ਰਭੂ ਕਿਰਪਾਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਦੀ ਚਰਨ ਧੂੜ ਵਿੱਚ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਨਾ ਨਸੀਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਹਰ ਨਾਮ ਤਨ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਹਰ ਨਾਮ ਪਦਾਰਥ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਨੋ ਸਾਰੇ ਹੀ ਸੋਹਣੇ ਪਦਾਰਥ ਮਿਲ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਚੰਦ ਮਾਲਕ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਚਰਨ ਭਗਤ ਜਨਾਂ ਦੇ ਮਨ ਵਾਸਤੇ ਨਿਵਾਸ ਸਥਾਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਭਗਤ ਜਨ ਪ੍ਰਭੂ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਟਿਕੇ ਰਹਿਣ ਦੀ ਹੀ ਆਸ਼ਾ ਧਾਰ ਕੇ ਆਪਣਾ ਜੀਵਨ ਉੱਚਾ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਸਿਮਰ ਸਿਮਰ ਕੇ ਭਗਤ ਜਨ ਆਪਣੇ ਮਨ ਦੀ ਰਾਹੀਂ, ਆਪਣੇ ਸਰੀਰ ਦੀ ਰਾਹੀਂ ਪ੍ਰਭੂ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਮਸਤ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ ਤੇ ਆਤਮਕ ਜੀਵਨ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਹਰ ਨਾਮ ਜਲ ਸਦਾ ਪੀਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ। ਭਗਤ ਜਨ ਨਾਮ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਦਾ ਪੀਂਦੇ ਹਨ ਤੇ ਵਿਸ਼ਿਆ ਵੱਲੋਂ ਸਦਾ ਅਡੋਲ ਚਿੱਤ ਟਿਕੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ। ਸਿਮਰਨ ਦੀ ਬਰਕਤ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਸ਼ਿਆ ਦੇ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਬੇਸਵਾਦ ਜਾਣ ਲਿਆ ਹੈ। ਭਗਤ ਜਨਾਂ ਉੱਤੇ ਗੋਪਾਲ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਦਿਆਵਾਨ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਭਗਤ ਜਨਾਂ ਉੱਤੇ ਗੋਪਾਲ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਦਿਆਵਾਨ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਨ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਨਾਮ ਖਜ਼ਾਨੇ ਵਿੱਚ ਖਰਚਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਭਗਤ ਜਨ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਸ੍ਰੇਸ਼ਟ ਨਾਮ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਖੋਈ ਰੱਖਦੇ ਹਨ।
प्रभु का नाम ही उन्होंने वास्ते सब कुछ श्रेष्ठ है। नाम विचों ही अनेक आत्मक सुख आनंद माणते हैं। ये नानक भगत जना नु प्राणा का आसरा प्रभु नाम रखता हितना समापी नहीं भुलदा। परमात्मा का नाम हर वेले जप जप के वो आत्मक जीवन हासिल करते हैं। दखना जो तुम इन्हें अपने तिना को मिलो आपे ही आप मोयो जस नानक आप सुनायो संत प्रेम ठगरी पाए जाए गोविंद मन मोया जियो संतन के प्रसाद अगाध कंठे लग सोया जियो हर कंठ लग सोया दुख सब जोया भगत लख परवश भए मन सरब सुख उठे गोविंद तुठे जन्म मरना सब मिट गए सखी संगलो गाया चित बुझाया बहुर नमाया होया कर गैली ने नानक का प्यारे संसार सागर नहीं पोया। हे नानक आख हे प्रभु जिन्हां वडभागियां नूं तू अपने सेवक बना लैंदा है उन्हां नूं तू मिल जांदा है उन्हां पासों तू अपना जस पाप ही सुनदा है ते सुन के तू आप ही मस्त होंदा है। हे भाई भगत जना ने प्रेम दी ठग बूटी खवा के ते इस तरह खुश करके परमात्मा का मन मोह लिया होंदा है। भगत जना दी ही कृपा नाल कोई वडभागी मनुख अथाह प्रभु दे बल लग के सोने जीवन वाला बनता है। जेड़ा मनुख हरि दे बल लग के सोने जीवन वाला बनता है उसके सारे विकार मुक्त होते हैं। उसके अंदर भक्ति वाले लक्षण पैदा हो जान के दे कारण प्रभु जी उस दे वश विच आ जाते हैं। गोविंद उस उत्ते प्रसन्न होने नाल उसके मन में सारे सुख आ वसते हैं ते उसके सारे जन्म मरण दे गेड़ मुक्त जाते हैं। सत्संगियां नाल मिल के जियो जियो ज्यों ज्यों ओ प्रभु शिव छला दी बाणी बांधा है उस दियां कामना पूरियां हो जांदियां हैं भाव उसके मन दे के मुक जाते हैं। उस मुड़ माया दे धक्के नहीं लगते। ये नानक प्यारे प्रभु ने जिन्हों का हाथ फड़ लिया है उन्हें होते संसार समुद्र अपना जोर नहीं पा सकता। दखना साई नाम मोल की ना कोई जान दो जिन्ना भाग मिठाए से नानक हर संग हर रंग मान दो संत कहते पवित्र सुनते सब धन लिखती कुल तारिया जियो जिनको साधु संग नाम हर रंग तिन्नी ब्रह्म विचारिया जियो ब्रह्म विचारिया जन्म सुवारिया पूर्ण कृपा प्रभु करी कर गैली ने हर जसो दीने जो न तावै न मरी सतगुर दयाल कृपाल खेडत हर काम क्रोध लोभ मारिया पतन न जाए अकत स्वामी सदके जाए नानक वारिया। कसम प्रभु का नाम मूल तो परे है कोई जीव उस दे बराबर दी कोई चीज नहीं दस सकता। हे नानक जिन्हां मनुखां दे मत्थे ते भाग जागण वो परमात्मा दे मिलाप का आनंद माणदे हन। जेड़े मनुख परमात्मा का नाम उचारदे हन वो स्वच्छ जीवन वाले बन जाते हैं। जेड़े बंदे प्रभु की सिफ सलाह सुनते हैं वो सारे चंगे भागां वाले हो जाते हैं। जेड़े मनुख परमात्मा की सिफ सलाह अपनी हथी लिखते हैं वो अपने सारे खानदान ही संसार समुद्र तो पार लंघा देते हैं।
ਗੁਰੂ ਦਾ ਮਿਲਾਪ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਮ ਸਿਮਰਨ ਦਾ ਆਨੰਦ ਮਾਣਦੇ ਹਨ, ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਯਾਦ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਛੁਪਾ ਲੈਂਦੇ ਹਨ। ਜਿਸ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਪੂਰਨ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ, ਉਸਨੇ ਪ੍ਰਭੂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਵਸਾਇਆ ਤੇ ਆਪਣਾ ਜੀਵਨ ਸੋਹਣਾ ਬਣਾ ਲਿਆ। ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਜਿਸ ਵਡਭਾਗੀ ਮਨੁੱਖ ਦਾ ਹੱਥ ਫੜ ਲਿਆ, ਉਸ ਨੂੰ ਉਸਨੇ ਆਪਣੀ ਸਿੱਖ ਸਲਾਹ ਦੀ ਦਾਤ ਦਿੱਤੀ। ਉਹ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਗੁਣਾਂ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਦੌੜਿਆ ਫਿਰਦਾ, ਉਸ ਨੂੰ ਆਤਮਕ ਮੌਤ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਦਇਆ ਦੇ ਭਰ, ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਭਰ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਤੇ ਕਸਮ ਪ੍ਰਭੂ ਨੂੰ ਸਿਮਰ ਕੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰੋਂ ਕਾਮ, ਕ੍ਰੋਧ, ਲੋਭ ਆਦਿ ਵਿਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰ ਲਿਆ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਤਮਿਕ ਜੀਵਨ ਪ੍ਰਫੁੱਲਤ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਕਸਮ ਪ੍ਰਭੂ ਅਪਤ ਹੈ, ਉਸਦਾ ਰੂਪ ਗਿਆਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਨਾਨਕ ਤੋਂ ਸੱਚੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਨਾਨਕ ਉਸ ਤੋਂ ਸੱਚੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਸ੍ਰੀ ਰਾਗ ਮਹੱਲਾ ਚੌਥਾ ਵਣਜਾਰਾ। ਏਕ ਓਂਕਾਰ ਸਤਨਾਮ, ਏਕ ਓਂਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਗੁਰੂ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਹਰ ਹਰ ਉੱਤਮ ਨਾਮ ਹੈ, ਜਿਨ ਸਿਰਿਆ ਸਭ ਕੋਇ ਜੀਉ, ਹਰ ਜੀਅ ਸਭ ਪ੍ਰਿਤਪਾਲ ਦਾ, ਘਟ ਘਟ ਰਮਈਆ ਸੋਇ, ਸੋ ਹਰ ਸਦਾ ਧਿਆਇਏ, ਤਿਸ ਬਿਨੈ ਅਵਰ ਨ ਕੋਇ, ਸੋ ਮੋਇ ਮਾਇਆ ਚਿਤ ਲਾਇ ਦੇ, ਸੇ ਛੋੜ ਚਲੈ ਦੁਖ ਰੋਇ, ਜਨ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ, ਹਰ ਪੰਥ ਸਿਖਾਈ ਹੋਇ। ਜਿਸ ਹਰੀ ਨੇ ਜਗਤ ਵਿੱਚ ਹਰੇਕ ਜੀਵ ਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਉਸ ਹਰੀ ਦਾ ਨਾਮ ਸ੍ਰੇਸ਼ਟ ਹੈ। ਉਹ ਹਰੀ ਸਾਰੇ ਜੀਵਾਂ ਦੀ ਪਾਲਣਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਸੋਹਣਾ ਨਾਮ ਹਰੇਕ ਸਰੀਰ ਵਿੱਚ ਵਿਆਪਕ ਹੈ। ਇਹ ਭਾਈ, ਉਸ ਹਰੀ ਦਾ ਸਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਜੀਵ ਦਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਆਸਰਾ ਤੁਰਨਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਮਾਇਆ ਦੇ ਮੋਹ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਚਿੱਤ ਲਾਏ ਰੱਖਦੇ ਹਨ, ਉਹ ਮੌਤ ਆਉਣ ਤੇ ਕਿਰਨੇ ਕਰ ਕਰਕੇ ਸਭ ਕੁਝ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਪਰ ਇਹ ਦਾਸ ਨਾਨਕ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਹਰੀ ਦਾ ਨਾਮ ਸਿਮਰਿਆ, ਹਰੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਮਦਦਗਾਰ ਬਣਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਹਰ ਬਿਨੇ ਅਵਰ ਨ ਕੋਇ, ਹਰ ਗੁਰ ਸਰਨਾਈ ਪਾਈਏ ਵਣਜਾਰਿਆ, ਮਿੱਤਰਾਂ ਵਰਤਾਵ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਏ ਰਾਵ। ਇਹ ਭਾਈ, ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਆਸਰਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪਰ ਨਾਮ ਦਾ ਵਣਜ ਕਰਨ ਆਏ ਹੈ ਮਿੱਤਰ, ਗੁਰੂ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਪਾਓ। ਗੁਰੂ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਪਿਆ ਹਰੀ ਦਾ ਨਾਮ ਮਿਲਦਾ ਹੈ, ਬੜੇ ਭਾਗਾਂ ਨਾਲ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਅੰਗ ਨੰਬਰ 82। ਅੰਗ ਨੰਬਰ 82। ਸੰਤ ਜਨਾ ਵਿਣ ਪਾਈਆ, ਹਰ ਕਿਨੈ ਨ ਪਾਇਆ ਨਾ, ਵਿਚ ਹਉਮੈ ਕਰਮ ਕਮਾਉ ਦੇ, ਜਿਸੁਆ ਪੁੱਤ ਨਿਆਉ, ਪਿਤਾ ਜਾਤ ਨਾ ਹੋਈਐ, ਗੁਰ ਤੁਠਾ ਕਰੇ ਪਸਾਉ, ਵਡਭਾਗੀ ਗੁਰ ਪਾਇਆ, ਹਰ ਐਨਕ ਲਗਾ ਪਾਉ, ਜਨ ਨਾਨਕ ਬ੍ਰਹਮ ਪਛਾਣਿਆ, ਹਰ ਕੀਰਤ ਕਰਮ ਕਮਾਓ। ਸੰਤ ਜਨਾ ਭਰਾਵਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਮਨੁੱਖ ਨੇ ਕਦੇ ਹਰੀ ਦਾ ਨਾਮ ਪ੍ਰਾਪਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਮਨੁੱਖ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਮਿੱਥੇ ਧਾਰਮਿਕ ਕਰਮ ਕਰਦੇ ਹਨ, ਉਹ ਹਉਮੈ ਦੇ ਅਸਰ ਹੇਠ ਹੀ ਕਰਮ ਕਰਦੇ ਹਨ, ਤੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਨਿਖਸ਼ਮੇ ਹੀ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਜਿਵੇਂ ਕਿਸੇ ਬੇਸੂਆ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਆਪਣੇ ਪਿਤਾ ਦਾ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਸਕਦਾ, ਪਿਤਾ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਕੁਲ ਦਾ ਤਦੋਂ ਹੀ ਹੋ ਸਕੀਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਪ੍ਰਸੰਨ ਹੋ ਕੇ ਜੀਵ ਉੱਤੇ ਮਿਹਰ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਜਿਸ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਵੱਡੇ ਭਾਗਾਂ ਨਾਲ ਗੁਰੂ ਮਿਲ ਪਿਆ, ਉਸਦਾ ਹਰੀ ਨਾਲ ਪ੍ਰੇਮ ਦਿਨ ਰਾਤ ਲੱਗਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ।
दास नानक ने तां गुरु दी शरण पै के ही परमात्मा नाल शान पाई है ते परमात्मा दी सिर चला दे करम दी कमाई कीती है। मन हर हर लगा चाओ गुरपुरे नाम दरणाया हर मिलया हर ब्रह्म रहाओ। गुरु की कृपा नाल जिस मनुख दे मन विच परमात्मा दे सिमरन दा चाव पैदा होया पूरे गुरु ने उसके हिरदे विच परमात्मा दा नाम पक्का कर दिता। उस मनुख नूं परमात्मा मिल पिया परमात्मा दा नाम फिर मिल पिया रहा। जब लग जोबन सास है तब लग नाम त्याए चलद्या नाल हर चलसी हर अंतेले छाए हम बलिहारी तिनका जिन हर मन उठाए जिन्ने हर हर नाम न चेत्यो से अंत गए पछताए सुरमस्तक हर प्रभ लिख्या जन नानक नाम त्याए। हे भाई जदों जवानी विच सा आ रहा है तद तक परमात्मा का नाम सिमर बुढ़ेपे विच नाम जपना औखा हो जाएगा। जीवन सफर विच हर नाम तेरे नाल साथ है निभाई चलेगा हर समय भी तेनों औकड़ा तो बचा लेगा। मैं उन्हां तो कुर्बान हाँ जिन्हां दे मन विच परमात्मा का नाम आ वसदा है। जिन्हां बंदिया ने परमात्मा का नाम नहीं सिमरिया वो आखर नूं इत्थों पछताते ही चले गए। पर यह जीव दे वस की गल नहीं ये दास नानक हरि प्रभु ने अपनी धुर दरगाह तो जिस मनुख दे मत्थे उते सिमरन करन दा लेख लिख दिता है उही प्रभु का नाम सिमरदा है। मन हर हर प्रीत लगाए गुरतागी गुर पाया गुर सबदी पार लंगाए रहाओ। फिर मेरे मन हरि दा नाम सिमरन विच प्रीत जोड़ जिस वरतागी मनुख नूं गुरु मिल पैंदा है गुरु दे शब्द राही प्रभु उस नूं संसार समंदर तों पार लंगा देंदा है। हर आपे आपको पायदा हर आपे जे वेले हर आपे परम पुलायदा हर आपे ही मदे गुरमुखा मन परगास है सेवले के हम बलहारी तिन पाओ जिन हर पाया गुरमते जन नानक कमल परगासिया मन हर हर उठ रहे। परमात्मा आप ही अपने आप नूं जगत के रूप में प्रकट करता है आप ही जीवन नूं जिंद शरीर देता है ते आप ही वापस ले लेता है। परमात्मा आप ही जीवन नूं माया दी पटकड़ा विच पा के कुराहे पा देता है ते आप ही सही जीवन वास्ते अकल देता है। जिहड़े मनुख गुरु दी शरण पैंदे हन उन्हां दे मन विच आत्मिक चानण हो जाता है। पर अजिहे बंदे कोई विरले होंदे हन कोई विरले होंदे हन। मैं उन्हां बंदिया तो सबको जाना हाँ जिन्हां ने गुरु की मत लै के परमात्मा नाल मिलाप प्राप्त कर लिया है। गुरु की मेहर नाल दास नानक दे अंदर भी हिरदा खोल खुल खिड़ गया है मन विच परमात्मा आ बचा है। मन हर हर जपन करे हर गुर शरणाई भज पाओ जिंदु सब किलबक दुख पर हरे रहाओ। ते मेरी जिंदे मन विच हरि परमात्मा दा जाप कर दौड़ के परमात्मा दी शरण जा पाओ गुरु दी शरण जा पाओ अपने सारे पाप ते दुख दूर कर ले रहाओ। कट कट रमैया मन वसै क्यों पाइए कित पात गुरपुरा सतगुर भेटिए हर आए वसै मन चित मेंदर नाम अदार है हर नामे ते गत मत
मैं हर हर नाम लिसाऊ, हर नाम ही जत पत, जन नानक नाम त्याया रंग रतड़ा हर रंग रत। हर एक घट विच हर एक मन विच सोना नाम बसता है पर दिसता नहीं, वो किवें लभे, किस तरीके ना नाम मिले, जे गुरु लभ पे, जो पूरा सदगुरु मिल पाए, तां परमात्मा आप आके मन विच चित विच वस पैंदा है। मेरे वास्ते तां परमात्मा दा नाम ही आसरा परना है, परमात्मा दे नाम तो ही उच्ची आत्मक अवस्था मिलती है ते अकल मिलती है। मेरे पास तां परमात्मा दा नाम ही रास पूंजी है, परमात्मा दे नाम विच जुड़ना ही मेरे वास्ते उच्ची जात है ते लोक परलोक भी इज्जत है। हे दास नानक, जिस मनुख ने परमात्मा दा नाम सिमरिया है वो परमात्मा दे रंग विच रंगिया रहिंदा है, परमात्मा दे नाम रंग विच उसकी प्रीत बनी रहिंदी है। हर त्यावो हर प्रभ सत गुरु बचनी, हर प्रभ जानिया सब हर प्रभ ते उत्पत रहाओ। हे पाए सदा कायम रहन वाले हर प्रभु नु सिमरदे रहो, जिस हरि प्रभु तो ये सारी जगत रचना होई, उस हरि प्रभु नाल डूंगी सांझ गुरु दे बचना दी राही ही पैर सब्जी है रहाओ। जिनको पूरब लिखिया से आए मिले गुर पास, सेवक भाए बन जा रहा मित्रा गुर हर हर नाम प्रगास। तन तन वण जो व्यापारिया जिन वखर लदड़ लदड़ा हर रास, गुरमुखा दर मुख उजले से आए मिले हर पास। जन नानक गुर तिन पाया जिना आप तुठा गुण तास। जिन्हां मनुखां नूं पहले जन्म विच कीते कर्मां अनुसार भले संस्कारां दा लिखिया होया लेख प्राप्त हो जांदा है, जिन्हां दे अंदर पूर्वले चंगे संस्कार जाग पैंदे हन, वो मनुख गुरु दे कोल आके गुरु दे चरणां विच मिल बैठदे हन। पर नाम दा वर्णन करन आए हे मित्र, सेवक भाव विच रिया गुरु उन्हां दे अंदर परमात्मा दा नाम प्रगट कर देंदा है। जीव वणजारिया दा ए वणज वडियावण योग है, और जीव वणजारे भी भागा वाले हन जिन्हां ने परमात्मा दे नाम दा सौदा लद्या है, जिन्हां ने हर नाम दा सरमाया इकट्ठा कीता है। गुरु दे सन्मुख रहने वाले बंदिया दे ਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਰੋਸ਼ਨ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ, ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਆ ਮਿਲਦੇ ਹਨ। ਪਰ ਹੇ ਦਾਸ ਨਾਨਕ, ਗੁਰੂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਉੱਤੇ ਸਾਰੇ ਗੁਣਾਂ ਦਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਆਪ ਪ੍ਰਸੰਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਹਰ ਦਿਆਵੋ ਸਾਸ ਗਿਰਾਸ, ਮਨ ਪ੍ਰੀਤ ਲਗੀ ਤਿਨਾ ਗੁਰਮੁਖਾਂ, ਹਰ ਨਾਮ ਜਿਨਾ ਰਾਸ ਰਾਓ। हे भाई हरेक साह दे नाल हरेक गिराई दे नाल परमात्मा दा ध्यान करदे रहो। गुरु दे सन्मुख रहण वाले जिन्हां मनुखां ने प्रभु दे नाम नूं अपने जीवन राह दी रास पूंजी बनाया है, उन्हां दे मन विच परमात्मा दे चरणां दी प्रीत बनी रहिंदी है। रहा अंग नंबर 83 83। एक ओंकार सतगुरु प्रसाद श्री राग की वार महला चौथा। गुरु रामदास श्री राग की वार महला एक ओंकार सतगुरु प्रसाद श्री राग की वार महला चौथा। श्लोका नाल लोक महला तीजा। रागा विच श्री राग है जे सच तरे प्यार, सदा हर सच मन वसै निचल मत कपाट, रतन अमोलक पाया गुर का शब्द विचार।
जीवा सच्ची मन सच्चा सच्चा शरीर आकार नानक सच्चा सतगुरु सेवियर सदा सच बोपार। सब रागां विचों श्री राग तद ही श्रेष्ठ है जे इस दी राही जीव सदा फिर नाम विच प्यार नेव जोड़े। हरि सदा मन विच वसे ते अपार प्रभु नो याद करण वाली बुद्धि अचल हो जाए। इसका सिटा यह होंदा है कि गुरबाणी दी विचार रूपी अमोलक रतन प्राप्त होंदा है। जीव सच्ची मन सच्चा ते मुखा जन्म भी सफल हो जाता है। पर हे नानक ये सच्चा व्यापार ता ही कीता जा सकता है जे सदा तेरे प्रभु दे रूप गुरु दे हुक्म विच तुरिए। महला तीजा होर बिरा सब रात है जब लग साहेब प्रीत ना होए। ए मन माया मोया वेखण सुनण ना होए। सह देखे बिन प्रीत ना उपजा अंधा क्या करे। नानक जिन की लीतिया सोई सच्चा दे। जद ताई मालक नाल प्रीत उत्पन्न नहीं होंदी होर प्यार सब जब ताई मालक नाल प्रीत उत्पन्न नहीं होंदी होर प्यार सब माया दा प्यार है ते माया विच मोया ते मन प्रभु नू वेख ते सुन नहीं सकदा। अन्ना मन करे की प्रभु पति नू वेखण तो बिना प्रीत पैदा ही नहीं हो सकदी। हे नानक माया विच फसा के जिस प्रभु ने अन्ना कीता है वो ही सदा फिर प्रभु मुड़ अखां देंदा है। पौड़ी हर इको करता इको दीवान हर हर इक से दा है अमर इको हर चित तर हर तिस बिन कोई ना है डर परम भाव दूर कर। हर तिस से नो सलाए जे तुद रखे बाहर कर। हर जिसनु होए दयाल सो हर जप भाव बिथम कर। हे भाई को प्रभु सब दा करनहार ते आसरा है इको प्रभु दा हुक्म वरत रहा है। इस करके उसनु हृदय विच संभाल उस परमात्मा दा कोई शरीक नहीं ता ते होर दा डर ते परम दूर कर दे। हे जीव उसे हरि जीव उस तत्काल जो तेरी सब थाई राखी करदा है जिस उत्ते परमात्मा दयाल होंदा है वो जीव उस नाम सिमर के होकर संसार दे डर तो पार होंदा है। लोक महला पहला गुरु नानक देव जी दादी साहेब संध्या क्या चले तिस नाल एक जागन दे नाल हना इतना सुत्या दे उठाल। सारियां दातां मालक दियां हन उस नाल कोई जोर नहीं चल सकता। कई जागदे जीवां नूं भी नहीं लग्या इतना सुत्या नूं उठा के दातां दे दिंदा है। महला पहला सिदक सबूरी साधिका सबर तो सा मलाइका दीदार पूरे पाए सा था नाही पाए का। सिदकियां कोल परोसे ते शुक्र दी अते गुरमुखा पास सबर संतोख दी रास होंदी है। इस करके वो पूरे प्रभु दा दर्शन कर लेंदे हन पर नीलियां गल्लां करन वालिया नूं थां भी नहीं मिलदी। पौड़ी सब आपे तुद पाए क्या आप कारे लाई तू आपे वे कवि सदा अपनी बढ़ियाई। हर तुदो बाहर किछ नाही तू सच्चा साई तू आपे आप वरदा सबने ही खाई।
हर से त्याओ संत जना चढ़ाई। हे हरि तू आप ही सारी सृष्टि रच के आप ही कमा कदिया विच ला दी है। आप ही हे बुजुर्गी वेख के कि तू आप ही प्रसन्न हो रहा है। तू सदा कायम रहने वाला मालिक है। तीर्थों परे कुछ नहीं सब है तू आप ही व्याप रहा है। हे गुरुमुखो उस प्रभु का सिमरन करो जो विकारों को सुधा लेता है। लोक महला पहला। फकर जाति फकर ना सबना जिया इच्छा छाओ। आप जे को भला कहाए नानक का पर जा पद लेके पाए। जात का अहंकार ते नाम खुदपण का अहंकार व्यर्थ। असल में सारे जीवों के एको ही नुहार हुंदी है। भाव आत्मा सब का एक ही है। जाति ता वडियाई दे आसरे जे कोई जीव अपने आप न चंगा अखवाए ता वो चंगा नहीं बन जाता। ये नानक जीव ता ही चंगा जाने जाता है जे लेके विच भाव सच्ची दरगाह विच लेके वेले आदर हासिल करे। महला दूजा गुरु अंगद देव। जिस प्यारे सियों ने तिस आगे मर चलिए रिग जीवन संसार ता क्या पाछे जीवना। जिस प्यारे नाल प्यार होवे जाति आदत का अहंकार छड़ के उसके सन्मुख रहना चाहिदा है। संसार विच कुछ तो बेमुख हो के जीवना इस जीवन धिक्कार है। पौड़ी तुद आपे धरती साजिया चंद सूरज दुई दीवे दस चार हर तुद साजिया वापार करीवे। इक नानो हर लाभ दे जो गुरमुख जीवे। जिम जम काल न लिया पाई जिन सखियों बच जीवे। कोई आप छुटे परवार सियों तिन पीछे सब जगत छुटीवे। हे परमात्मा तू आप ही धरती रची है ते इसके वास्ते चंद ते सूरज मानो दो जीवे बनाए हैं। जीवन दे सच्चा व्यापार करन लई 14 लोक मानो हटियां बना दितियां हन। जो जीव गुरु दे सन्मुख हो गए हन ते जिन्हां ने आत्मक जीवन देण वाला सदा फिर नाम जल पीता है उन्हां नू हरी नफा बख्शदा है। भाव उन्हां दा जन्म सफल करदा है ते जमकाल उन्हां ते जबा नहीं पा सकदा। वो जमकाल तो बच जाते हैं अते उन्हां दे पूर्णिया ते फिर के सारा संसार बच जाता है। अंक नंबर 84 84 महला पहला। कुदरत कर क्या वस्या सोए वक्त विचारे सो बंदा होए। कुदरत है कीमत नहीं पाए जा कीमत पाए ता कहीं न जाए। सरे सरियत करे विचार बिन दूजे कैसे पावे पार। सिद्ध कर सिद्धा मन कर मकसूद जे तेरे देखा तेरा मौजूद। सृष्टि पैदा करने वाला प्रभु आप ही इस विच वस रहा है। इतने जो मनुख मनुखा जन्म दे समय नु विचारदा है आओ जो ये सोचता है कि इस सृष्टि विच मनुखा शरीर का दे लई मिलया है उस प्रभु का सेवक बन जाता है। प्रभु अपनी रची कुदरत विच व्यापक है। उसका मूल पै नहीं सकता।
ये कोई मुल्क पहाड़ जहाँ जतन भी करा था उसका मोल दस्या नहीं जा सकता। जो मनुख निरीश्वरा पहाड़ आओ बारियां धार्मिक रसना दी ही विचार करते हैं और जीवन दे सही मनोरथ न समझण तो बिना जीवन दा पारला कंडा किवें लभ सकते हैं। हे पाए रब दे परोस ते भरोसा रख ये है उस दे अगे सिर निवाणा अपने मन नो रब विच जोड़ना इस नो जिंदगी दा निशाना बना। फिर जिस पासे वेखिए उस पासे रब हाजिर दिसदा है। महला तीजा गुरु अमरदास जी। गुर सबाए मना पाइए ना नेड़े ना दूर नानक सतगुर ता मिला जा मन रहे हजूर। शरीर दी राही गुरु दे नेड़े जा गुरु तो दूर बैठा गुरु दा संग प्राप्त नहीं होंदा। हे नानक सतगुरु तदों ही मिलता है जदों सिख दा मन गुरु दी हजूरी विच रहिंदा है। पौड़ी सपत दीप सपत सागरा नव खंड चार वेद दस अष्ट पुराणा हर सभना विच तू वरतदा हर सभना भाणा। सब तुझे त्याग जिय जंत हर सारग पाणा। जो गुरमुख हर अराध दे तिन्हौ कुरबाणा तू आपे आप वरजा कर चोज विदाणा। संत दीप सत समुंदर नौ खंड चार वेद 18 पुराणा इन्हां सभना विच तू ही वस रहा है ते सब नू प्यारा लगता है। तनुखधारी प्रभु सारे जीव जंत तेरा ही सिमरन करते हैं। मैं सदके हाँ उन्होंने तो जो गुरु दे सम्मुख हो के तेनों जपते हैं। भावें तू आश्चर्य लीला रच के आप ही आप सपना विच व्यापक है। लोक महला तीजा कलो मसाजनी क्या सुधाइए हृदय ही लिख ले सदा साहब के रंग रहे कभु न टूट सने। कलो मसाजनी जाय सी लुखिया की नाले जाए नानक सा प्रीत न जाय सी जो तो छोड़ी सच्चे पाए। कलम दवात मंगण दा की लाभ ये सजना हृदय विच ही हरि दा नाम लिखला। इस तरह जे मनुख सदा साईं दे प्यार विच तीजा रहे तां ये प्यार कदे नहीं टूटेगा। नहीं तां कलम दुआत तां नाश हो जाण वाली शय है ते इस दा लिख्या कागज भी नाश हो जाना है। पर हे नानक जो प्यार सच्चे प्रभु ने अपने दर तों जीव दे हृदय विच बीज दिता है उसका नाश नहीं होगा। महला तीजा नदरी आपदा नाल ना चलाई वेखो को पाए सतगुर सच दृढ़ाया सच रहो लाए नानक सबदी सच है करनी कल पाए। बेशक निर्णय करके वेख लो जो कुछ इन्हां अखियां नाल दिसदा है जीव दे नाल नहीं जा सकदा। इसे करके सतगुरु ने निश्चय कराया है कि सच्चा प्रभु नाल निबण योग है तां ते प्रभु विच जिति जोड़ी रखो। हे नानक जे प्रभु दी मेहर होए तां गुरु दे शब्द दी राहें सच्चा हरि हृदय विच वसदा है। पावड़ी
हर अंदर बाहर एक तू जाने पेता जो पीता सो हर जानदा मेरे मन हर पेता सो डरा जे पाप कमांडा तरनी विसेता तू सच्चा अपना सच तांडरी केतो जिन्ना नानक सच पछाणिया से सच बोले हे हरि तू सब थाई अंदर बाहर व्यापक है इस करके जीवन दे हृदय नूं तू ही जानदा है हे मेरे मन जो कुछ करीदा है सब थाई व्यापक होण करके ओ हरि जानदा है तां ते उसका स्मरण कर पाप करन वाले नूं रब तो डर लगदा है ते धर्मी वेख के चिढ़दा है हे हरि डरिए कि क्यों जदों जिया तू आप सच्चा है ते हाँ तेरा न्याय भी सच्चा है डरना तां किते रिया हे नानक जिन्हां नूं सच्चे हरि दी समझ पई है ओ उस दे विच ही रह जांदे हन भाव उस दे नाल इकमिक हो जांदे हन। श्लोक महला तीजा कलम जलाओ सन समझाणी है कागज भी जल जाओ लिखण वाला जल जल बलाओ जिन लिखा दूजा पाओ नानक पूरब लिखिया कमावना अवर न करना जाए सड़ जाए ओ कलम समेत दुआत दे ते ओ कागज भी सड़ जाए लिखण वाला भी सड़ मरे जिसने मेरा माया दे प्यार दा लेखा लिखा है क्योंकि ये नानक जीव ही कुछ कमांदा है जो संस्कार अपने चंगे मंदे कीते कमा अनुसार पहला तो अपने हृदय उत्ते लिखी जाता है जीव इस दे उल्ट कुछ नहीं कर सकता। महला तीजा होर कूर पटना कूल बोलना माया नाल प्यार नानक निर्णा है को फिर नहीं पर पड़ होए खुआर होर माया संबंधी पढ़ना व्यर्थ उदम है होर बोलना भी व्यर्थ क्योंकि ये उदम माया नाल प्यार बुझाते हैं ये नानक प्रभु दे नाम तो बिना कोई भी सदा नहीं रहना भाव सदा नाल नहीं निभना इस वास्ते जे कोई होर पढ़निया ही पढ़ता है पार हुंदा है। पौड़ी हर की वडियाई वड्डी है हर कीर्तन हर का हर की वडियाई वड्डी है जान्या है धर्म का हर की वडियाई वड्डी है जा फल है जियो का हर की वडियाई वड्डी है जाना सुनिए क्या चुगल का हर की वडियाई वड्डी है अकुछ अकुछया दान देव का। जिस हरि दा धर्म दा न्याय है उसकी सिफत सलाह ते उसका कीर्तन करना एहो जीव लई वड्डी करनी है हरि दी वडियाई करनी सब तो चंगा कम है क्योंकि जीव दा असली फल ही एहो है भाव जन्म मनोरथ ही यही है जो प्रभु चुगल दी गल वल कन नहीं धरदा उसकी सिफत करनी वड्डी करनी है जो प्रभु किसी नूं पुछ के दान नहीं देंदा उसकी वडियाई उत्तम कम है। अंक नंबर 85 85 नंबर गाली जी तुसी पढ़ना अंक नंबर 85। हाँ हाँ जी मैं करती हूँ जी 85 जी। हाँ ठीक है जी। कितों शुरू कर रहे हैं जी? टॉप ऑफ 85 टॉप ऑफ 85 इज लोक हाँ माला। हाँ करती सब मुई श्लोक महला तीजा हाँ श्लोक महला तीजा हाँ हाँ करती सब मुई संपो किसै ना नाल दूजै पाए दुख पाया सो
सब जोही जमकाल। धन किसे दे नाल नहीं निभदा, परंतु धन दा टेक रखन वाले सारे जीव अहंकारी हो के खपदे हन, आत्मक मौते मरे रहते हन। माया दे प्यार भी सब ने दुख ही दुख पाया है, क्योंकि जमकाल ने इहो जे सबना नू घूरिया है। भाव माया दे मोह विच फसे जीव मौत तो थर थर कंपदे हन, मानो उन्हां नू जमकाल घूर रहा है। नानक गुरमुख उभरे साचा नाम संभाल, हे नानक गुरु दे मन सन्मुख रहन वाले मनुख सदा थिर प्रभु दा नाम हिरदे विच सांभ के आत्मक मौत तो बचे रहंदे हन। महला पहला। गल्ली असी चंगियां आचारी बुरियां, असी गल्लां भी सुचजियां हां पर आचरण दियां माड़ियां हां। मनो कुसुद्धा कालियां बाहर चिटवियां, मनो खोटियां ते कालियां हां पर बाहरों साफ सुथरियां। रीसां करहें तिन्हाड़ियां जो सेम हैं दर खड़ियां, फिर भी असी रीसां उन्हां दियां करदियां हां जो सावधान होके मालक की सेवा करदियां हन। नाल खसमें रतियां माण है सुख रलियां, खसम दे प्यार विच भिजियां हुईयां हन ते आनंद विच रलियां मानदियां हन। होंदा ताण नितानियां रहें निमाणियां, जो ताण हुंदियां भी निर्माण रहंदियां हन। नानक जन्म सकार था जे तिन कै संग मिलहां, हे नानक साडा जन्म सफल तां ही हो सकदा है जे उन्हां दी संगत विच रही है। पौड़ी। तू आपे जल मीना है आपे, आपे ही आप जाल, हे प्रभु तू आप ही मच्छी दा जीवन रूप जल है, आप ही जल विच मच्छी है ते आप ही जाल है। तू आपे जाल वताएं दा आपे विच से बाल, तू आप ही जाल विछांदा है ते आप ही जल विच जाला है। तू आपे कमल अलिप्त है सह हथां विच गुलाल, तू आपे ही सैकड़े हाथ डूंगे जल विच सुंदर निर्लेप कमल है। तू आपे मुक्त कराएं दा इक निमख कड़ी कर ख्याल, हे हरी जो जीव इक पलक मात्रा तेरा ध्यान करे उसनू तू आप ही इस जाल विचों छुड़ाउंदा है। हर तुधों बाहर किछ नहीं गुर शब्दी वेख निहाल, हे हरी तैथों परे होर कुछ नहीं है, सतगुरु दे शब्द दी राही तैनू हर थां वेख के कौल फुल वांग चढ़दी कला विच रह सकीदा है। श्लोक महला तीजा। हुक्म न जाणै बाता रोवै, अंदर धोखा नींद न सोवै। जिस मनुख नूं प्रभु दे बाणी दी समझ नहीं पैंदी उसनूं बहुत कल्पना लगी रहिंदी है, उसदे मन विच चिंता हुंदी है, इस करके सुख दी नींद नहीं सौं सकदा, भाव कदे शांति नहीं हुंदी। जे तन खसमै चलै रजाई, दर कर शोभा महल बुलाई। जे जीव इस्त्री प्रभु खसम दे बाणी विच तुरे तां दरगाह विच ते उस इस संसार विच उसकी शोभा हुंदी है अते प्रभु दी हजूरी विच उसनूं आदर मिलदा है। नानक करमी इहे मत पाई गुर प्रसादी सच समाई, पर हे नानक प्रभु मेहर करे तां भाणा मनन वाली इहे समझ मिलदी है ते गुरु दी कृपा दी राही भाणे दे मालक सदा थिर साई विच जीव लीन हो जांदा है। महला तीजा। मनमुख नाम विहुणिया रंग कसुंभा देख न भुल, इसका रंग दिन थोड़िया छोछा इसदा मुल। हे नाम तो सखने मनमुख कुसंभे दा माया दा रंग वेख के मोहित ना हो जा, इसदा रंग आनंद थोड़े दिन दा ही रहंदा है ते इसदा मुल भी तुच्छ जिया है ही हुंदा है। दूजे लगे पच मुए मूरख अंध गवार, इसदा रंग मूरख अकलों अन्ने ते मतहीन जीव माया दे मोह विच फस के मुड़ मुड़ दुखी हुंदे हन। बिष्टा अंदर कीट से पै पछै वारो वार, जिवें बिष्टे विच पए हुए कीड़े विलूम विलूम करदे हन। नानक नाम रते से रंगुले गुर कै सहज सुभाए,
भगती रंग ना उतरै सहजे रहै समाए। हे नानक, जो जीव गुरु दे ज्ञान ते सुभाव विच अपनी मत ते सुभाव लीन कर देंदे हन, ओहो नाम विच भिजे होए ते सुंदर हन। सहज अवस्था विच लीन रहन करके उन्हां दा भगती दा रंग कदे नहीं उतरदा। पौड़ी, श्रेष्ठ उपाई सब तुध आपे रिजक संभाया। हे हरी, तू आपे सारा संसार रचिया है अते सब नू रिजक अपना रहा है। एक वल छल करके खाम दे मोह कूड़ कुसत तिन्ही ढाया, फिर भी कई जीव तेनू राजक नहीं समझते हुए वल छल करके ढिड भरते हैं ते मूहों कूड़ कुसत बोलते हैं। तुध आपे भावै सो करहै, तुध ओते कम ओए लाया। हे हरी, जो तेरी रजा है सोई ओह करदे हन ते उन्हां नू ओहो जेहे कम वल छल विच ही ला रखिया है। इक ना सच बुझाइयोन तिन्हां अतुट भंडार देवाया। जिन्हां नू हरी ने अपने सच्चे नाम दी सूझ बख्शी है उन्हां नू इतने खजाने संतोख दे उसने दित्ते हन कि तोट ही नहीं आउंदी। हर चेत खाहे तिन्ना सफल है अचेता हाथ तढाया। असली गल ए है कि जो जीव प्रभु नू याद करके माया वरतदे हन उन्हां नू फलदी है, भाव ओ तृष्णातुर नहीं हुंदे ते रब दी याद तों सखणियां दे हाथ सदा अड्डे रहंदे हन, भाव उन्हां दी तृष्णा नहीं मिटदी। श्लोक महला तीजा। पढ़ पढ़ पंडित वेद वखाणा, माया मोह सुआए दूजै पाए, हर नाम विसारिया मन मूरख मिलै सजाए। जीव नाल पढ़ पढ़ के पर माया दे मोह दे स्वाद विच पंडित लोक वेदां दी व्याख्या करदे हन। वेद पाठी हुंदिया भी जो मनुख माया दे प्यार विच हरी दा नाम विसारदा है उस मन दे मूरख नू दंड मिलदा है। जिन जियो पिंड दित्ता तिस कबहूं न चेतै जो देंदा रिजक संभाए। क्योंकि जिस हरी ने जिंद ते शरीर भाव मनुखा जन्म बख्शिया है ते जो रिजक पहुंचाउंदा है उसनू ओह कदे याद भी नहीं करदा। जम का फाहा गलहों ना कटी है फिर आवै जाए। जम दी फाई उसदे गलों कदे कटी नहीं जांदी ते मुड़ मुड़ ओ जमदा मरदा है। मन मुख किछु न सूझै अंधुले पूरब लिखिया कमाए। अन्हे मन मुख नू कुछ समझ नहीं आउंदी पहले कीते कम्मां दे अनुसार जो संस्कार अपने हिरदे ते लिखता रहा है उन्हां दे अनुसार ही हुण भी वैसे काम करी जांदा है। पूरा पाग सतगुरु मिला सुखदाता नाम वसै मन आए। जिस मनुख नू पूरे पागा नाल सुखदाता सतगुरु मिल पैंदा है नाम उसदे मन विच आ वसदा है। सुख माण है सुख पैनना सुखे सुख विहाए। गुरु दी शरण पैन वाले मनुख आत्मक आनंद माणदे हन। दुनिया दा खाण हंडाण उन्हां वास्ते आत्मक आनंद ही है ते उन्हां दी उम्र निरोल सुख विच ही बीतदी है। नानक सो नाउ मनो ना विस सो नाउ मनहो ना विसारिये जित दर सच्चा शोभा पाए। हे नानक, एहो जिहा सुखदाई नाम मनो विसारना चंगा नहीं जिस दी राही सच्ची दरगाह विच शोभा मिलदी है। महला तीजा। सतगुरु सेव सुख पाया सच नाम गुणतास, गुरमति आप पछाणिया राम नाम परगास। जिसने सतगुरु दी दसी सेवा कीती है उस नूं गुणा दा खजाना सच्चा नाम रूपी सुख प्राप्त हुंदा है। गुरु दी मत लै के ओहो आपे दी पछाण करदा है ते हरि दे नाम दा उसदे अंदर चानन हुंदा है। सच्चो सच कमावना वडियाई वड्डे पास, ओ निरोल सदा थिर नाम सिमरन दी कमाई करदा है। इस करके प्रभु दी दरगाह विच उस नू आदर मिलदा है। जियो पिंड सब तिस का सिफत करे अरदास,
जिंद ते शरीर सब कुछ प्रभु दा जान के ओ प्रभु अग्गे बेनती ते सिफत सलाह करदा है। सच्चा शब्द सलाहना सुखे सुख निवास शब्द दी राही ओ सदा थिर प्रभु दी सिफत करदा है ते हर वेले आत्मक आनंद विच लीन रहंदा है। जप तप संजम मनै माहे बिन नामै त्रिग जीवास। प्रभु दी सिफत सलाह मन विच वसाए नी यही उस लई जप तप ते संजम है ते नाम तो सखना जीवन उस नु फिटकार जोग प्रतीत हुंदा है। गुरमति ना उपाईऐ मन मुख मोह विनाश यही नाम गुरु दी मत ते चलिया मिलदा है। अपने मन दे पिछे तुरन वाला मनुख मोह विच फस के नष्ट हुंदा है भाव मनुखा जन्म व्यर्थ गवा लैंदा है। ज्यों पावै त्यों राख तू नानक तेरा दास। हे प्रभु जिवें तेनू चंगा लगे तिवें सहायता कर ते नाम दी दात दे नानक तेरा सेवक है। पौड़ी सब को तेरा तू सब सदा तू सबना रास सब तुद्धै पासो मंग दे नित कर अरदास। हे हरि हर एक जीव तेरा बनाया होया है तू सब दा मालिक है अते सबना दा खजाना है भाव राजक है। इसे करके सदा जोदड़ियां करके सारे जीव तेरे पासों ही दान मंगते हैं। जिस तू देहें तिस सब किछ मिला इकना दूर है पास। जिसनू तू दात देंदा है उसनू सब कुछ मिल जाता है भाव उसकी भटकना दूर हो जाती है। पर जो हर होर दर ढूंढते हैं उन्होंने तू निकटवर्ती हुंदा होया पी उन्होंने दूर प्रतीत हो रहा है। तुद बाझो थाओ को नाही कि जिस पासों मंगी है मन वेखो को निरजास। कोई तिर पी मन विच निर्णा करके वेख ले हे हरी तैथों बिना होर कोई टिकाना नहीं जिथों कुछ मंग सकिए। सब तुद है नौ साला दे दर गुरमुखा नू प्रगास। ओ तां सारे जीव ही तेरी ही वडियाई कर रहे हन पर जो जीव गुरु दे सन्मुख रहंदे हन उन्हां नू तू अपनी दरगाह विच प्रगट करदा है भाव आदर बख्शता है। श्लोक महला तीजा। पंडित पढ़ पढ़ ऊंचा कूकदा माया मोह प्यार अंतर ब्रह्म नची नहीं मन मूरख गावार। पढ़ पढ़ के पंडित जीव नाल वेद आदिक दा उच्ची सुर नाल उच्चारण करता है पर माया दा मोह प्यार उसनु व्याप रहा है। उस हिरदे विच रब दी भाल नहीं करता ओ हिरदे विच रब दी भाल नहीं करता इस करके मनो मूरख ते अनपढ़ ही है। दूजै पाए जगत प्रबोध दा ना बूझै बिचार। माया दे प्यार विच उसनु आप नु तां समझ नहीं आउंदी ते संसार नु मतां देंदा है। बिरथा जन्म गवाया मर जम्मै वारो वार इहो जिहा पंडित मनुखा जन्म व्यर्थ गवांदा है ते जन्म मरण दे गेड़ विच पै जांदा है। महला तीजा जिन्नी सतगुर सेविया तिन्नी नाउ पाया बूझो कर विचार। विचार करके समझ लवो भाव वेख लवो जिन्ना ने सतगुरु दी दसी हुई कार कीती है उन्हां नूं ही नाम दी प्राप्ति होई है। सदा शांत सुख मन वसै चूकै कूक पुकार। उन्हां दे ही हिरदे विच सदा शांति ते सुख वसदा है ते कल्पना मुक जांदी है। आपै नो आप खाए मन निर्मल होवै गुर शब्दी विचार। अपने आप नो खा जाए भाव आपा भाव निवारे ता मन साफ हुंदा है। यह विचार भी सतगुरु दे शब्द दी राही ही उपजदी है। नानक शब्द रत्ते से मुक्त है हर जियो हेत प्यार। हे नानक जो मनुख सतगुरु दे शब्द विच रत्ते हुए हन ओ मुक्त हन क्योंकि प्रभु जी दे प्यार विच उन्हां दी बिरती जुड़ी रहिंदी है। पौड़ी हर की सेवा सफल है गुरमुख पावै थाएं। प्रभु दी बंदगी ओ तां हर इक लई ही सफल है भाव मनुखा जन्म नूं सफला करन वाली है पर कबूल उस दी हुंदी है भाव
ਭਾਵ ਪੂਰਨ ਸਫਲਤਾ ਉਸ ਨੂੰ ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੋ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੇ ਸਨਮੁਖ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਜਿਸ ਹਰ ਭਾਵੈ ਤਿਸ ਗੁਰ ਮਿਲੈ ਸੋ ਹਰ ਨਾਮ ਧਿਆਏ। ਉਸੇ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਹੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਜਿਸ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰਭੂ ਤ੍ਰੁੱਠਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਹੀ ਹਰ ਨਾਮ ਦਾ ਸਿਮਰਨ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਗੁਰ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਹਰ ਪਾਈਐ ਹਰ ਪਾਰ ਲੰਘਾਏ। ਜੀਵਾਂ ਨੂੰ ਸੰਸਾਰ ਸਾਗਰ ਤੋਂ ਜੋ ਪ੍ਰਭੂ ਪਾਰ ਲੰਘਾਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਮਿਲਦਾ ਹੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਦੁਆਰਾ ਹੈ। ਮਨ ਹਠ ਕਿਨੈ ਨ ਪਾਇਓ ਪੁੱਛੋ ਵੇਦਾਂ ਜਾਏ। ਵੇਦ ਆਤਮਿਕ ਧਾਰਮਿਕ ਪੁਸਤਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛ ਵੇਖੋ। ਪਾਪ ਪੁਰਾਤਨ ਧਰਮ ਪੁਸਤਕ ਵੀ ਇਹੀ ਗੱਲ ਦੱਸਦੇ ਹਨ ਕਿ ਆਪਣੇ ਮਨ ਦੇ ਹੱਠ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਨੇ ਰੱਬ ਨਹੀਂ ਲੱਭਾ, ਗੁਰੂ ਦੀ ਰਾਹੀਂ ਹੀ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਨਾਨਕ ਹਰ ਕੀ ਸੇਵਾ ਸੋ ਕਰੇ ਜਿਸ ਲਏ ਹਰ ਲਾਏ। ਹੈ ਨਾਨਕ ਹਰੀ ਦੀ ਸੇਵਾ ਉਹੀ ਜੀਵ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਮਿਲਾ ਕੇ ਹਰੀ ਆਪ ਹੀ ਸੇਵਾ ਵਿੱਚ ਲਾਏ। ਹਾਂਜੀ ਤੁਸੀਂ ਪੜੋਗੇ ਹੁਣ? ਪੜੋ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ। ਸ਼ਲੋਕ ਮਹਲਾ ਤੀਜਾ। ਨਾਨਕ ਸੋ ਸੂਰਾ ਵਰਿਆਮ ਜਿਨ ਵਿੱਚੋਂ ਦੁਸ਼ਟ ਅਹੰਕਾਰ ਮਾਰਿਆ। ਇਹ ਨਾਨਕ ਉਹ ਮਨੁੱਖ ਬਹਾਦੁਰ ਸੂਰਮਾ ਹੈ ਜਿਸ ਨੇ ਮਨ ਵਿੱਚੋਂ ਦੁਸ਼ਟ ਅਹੰਕਾਰ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਮ ਸਾਲਾਹੇ ਜਨਮ ਸਵਾਰਿਆ ਤੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸਨਮੁਖ ਹੋ ਕੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਨਾਮ ਦੀ ਸਿਫਤ ਸਲਾਹ ਕਰਕੇ ਜਨਮ ਸਫਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਆਪ ਹੋਆ ਸਦਾ ਮੁਕਤ ਸਭ ਕੁਲ ਨਿਸਤਾਰਿਆ। ਉਹ ਸੂਰਮਾ ਆਪ ਸਦਾ ਲਈ ਵਿਕਾਰਾਂ ਤੋਂ ਛੁੱਟ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਨਾਲ ਸਾਰੀ ਕੁਲ ਨੂੰ ਤਾਰ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਸੋਹਣ ਸੱਚ ਦੁਆਰ ਨਾਮ ਪਿਆਰਿਆ। ਨਾਮ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਸੱਚੇ ਹਰੀ ਦੇ ਦਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਸ਼ੋਭਾ ਪਾਉਂਦੇ ਹਨ। ਮਨਮੁਖ ਮਰਹਿ ਅਹੰਕਾਰ ਮਰਨ ਵਿਗਾੜਿਆ। ਪਰ ਮਨਮੁਖ ਅਹੰਕਾਰ ਵਿੱਚ ਸੜਦੇ ਹਨ ਤੇ ਦੁਖੀ ਹੋ ਕੇ ਮਰਦੇ ਹਨ। ਸਭੋ ਵਰਤੈ ਹੁਕਮ ਕਿਆ ਕਰਹਿ ਵਿਚਾਰਿਆ। ਇਹਨਾਂ ਵਿਚਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਸ ਭੀ ਕੀ ਹੈ, ਸਭ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਭਾਣਾ ਵਰਤ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਆਪੋ ਦੂਜੈ ਲਗ ਖਸਮ ਵਿਸਾਰਿਆ। ਮਨਮੁਖ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੀ ਖੋਜ ਛੱਡ ਕੇ ਮਾਇਆ ਵਿੱਚ ਚਿੱਤ ਜੋੜਦੇ ਹਨ ਤੇ ਪ੍ਰਭੂ ਪਤੀ ਨੂੰ ਵਿਸਾਰਦੇ ਹਨ। ਨਾਨਕ ਬਿਨ ਨਾਮੈ ਸਭ ਦੁੱਖ ਸੁਖ ਵਿਸਾਰਿਆ। ਹੇ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਤੋਂ ਹੀਣ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਦਾ ਦੁੱਖ ਮਿਲਦਾ ਹੈ, ਸੁਖ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਿਸਰ ਹੀ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਭਾਵ ਸੁਖ ਦਾ ਕਦੀ ਮੂੰਹ ਨਹੀਂ ਵੇਖਦੇ। ਮਹਲਾ ਤੀਜਾ। ਗੁਰਪੁਰੈ ਹਰ ਨਾਮ ਦਿੜਾਇਆ ਤਿੰਨ ਵਿੱਚੋਂ ਭਰਮ ਚੁਕਾਇਆ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਪੂਰੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਨਾਮ ਦ੍ਰਿੜ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅੰਦਰੋਂ ਭਟਕਣਾ ਦੂਰ ਕਰ ਲਈ ਹੈ। ਰਾਮ ਨਾਮ ਹਰ ਕੀਰਤ ਗਾਈ ਕਰ ਚਾਨਣ ਮਗ ਦਿਖਾਇਆ। ਉਹ ਹਰੀ ਨਾਮ ਦੀ ਉਪਮਾ ਕਰਦੇ ਹਨ ਤੇ ਇਸ ਸਿਫਤ ਸਲਾਹ ਨੂੰ ਚਾਨਣ ਬਣਾ ਕੇ ਸਿੱਧਾ ਰਸਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿਸ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਹਾਂ ਮੈਂ ਮਾਰ ਏਕ ਲਿਵ ਲਾਗੀ ਅੰਤਰ ਨਾਮ ਵਸਾਇਆ। ਉਹ ਅਹੰਕਾਰ ਦੂਰ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਨਾਲ ਨਿਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਅਤੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਮ ਵਸਾਉਂਦੇ ਹਨ। ਗੁਰਮਤੀ ਜਮ ਜੋਹ ਨ ਸਾਖੈ ਸਾਚੈ ਨਾਮ ਸਮਾਇਆ। ਗੁਰੂ ਦੀ ਮੱਤ ਤੇ ਤੁਰਨ ਦੇ ਕਾਰਨ ਜਮ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘੂਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਸੱਚੇ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਿਰਤੀ ਜੁੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸਭ ਆਪੇ ਆਪ ਵਰਤੈ ਕਰਤਾ ਜੋ ਭਾਵੈ ਸੋ ਨਾਇ ਲਾਇਆ। ਪਰ ਇਹ ਸਭ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਆਪਣਾ ਕੌਤਕ ਹੈ, ਜਿਸ ਤੇ ਪ੍ਰਸੰਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਜੋੜਦਾ ਹੈ। ਜਨ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਲਏ ਤਾਂ ਜੀਵੈ, ਬਿਨ ਨਾਮੈ ਖਿੰਨ ਮਰ ਜਾਇਆ। ਦਾਸ ਨਾਨਕ ਵੀ ਨਾਮ ਦੇ ਆਸਰੇ ਹੈ, ਇੱਕ ਪਲਕ ਭਰ ਵੀ ਨਾਮ ਤੋਂ ਸੱਖਣਾ ਰਹੇ ਤਾਂ ਮਰਨ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਪੌੜੀ ਜੋ ਮਿਲਿਆ ਹਰ ਦੀ ਬਾਣ ਸਿਉ ਸੋ ਸਭਨੀ ਦੀ ਬਾਣੀ ਮਿਲਿਆ। ਜੋ ਮਨੁੱਖ ਹਰੀ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਮਿਲਿਆ ਆਉਦਰ ਪਾਉਣ ਯੋਗ ਹੋਇਆ, ਉਸ ਨੂੰ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਸਭ ਦਰਬਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਆਦਰ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਜਿੱਥੈ ਉਹ ਜਾਏ ਤਿੱਥੇ ਉਹ ਸੁਰਖਰੂ, ਉਸ ਕੈ ਮੂੰਹ ਡਿੱਠੈ ਸਭ ਪਾਪੀ ਤਰਿਆ। ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉੱਥੇ ਹੀ ਉਸ ਦਾ ਮੱਥਾ ਖਿੜਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਉਸ ਦਾ ਮੂੰਹ ਵੇਖ ਕੇ ਭਾਵ ਉਸ ਦਾ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਸਭ ਪਾਪੀ ਤਰ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਉਸ ਅੰਤਰ ਨਾਮ ਨਿਧਾਨ ਹੈ
नामो परवरिया, क्योंकि उसके हिरदे विच नाम का खजाना है ते नाम ही उसका परिवार है, भाव उस नाम ही उसके सिर दे दुआले रोशनी का चक्र है। नाउ पूजिए नाउ मनिए नाए किलविख सब हिरिया, हे भाई नाम सिमरना चाहिदा है ते नाम दा ही ध्यान धरना चाहिदा है। नाम जपन करके सब पाप दूर हो जाते हैं, जिन्हें नाम ते आया एक मन एक चित से अस्थिर जग रहा। जिन्हां ने एकागर चित होके नाम जपिया है वो संसार विच अटल हो गए हैं, भाव संसार विच सदा लई उन्हां दी शोभा ते प्रतिष्ठा कायम हो गई ही है। श्लोक महला तीजा, आत्मा द्यो पूजिए गुर कै सह सुभाए, आत्मे नु आत्मे दी प्रतीत होई होए ता कर ही परचा पाए। गुरु दी मत लै के ते गुरु दे सुभाव विच अपना सुभाव लीन करके जीव आत्मा दा प्रकाश करन वाले हरि दी सिफत सलाह करनी चाहिदी है। इस तरह जदों जीव नु प्रभु दी होंद ते सिदक बज जावे ता हिरदे विच ही प्रभु नाल प्यार बन जांदा है ते तीर्थ आदिकां ते जान दी लोड़ ही नहीं रहिंदी। आत्मा अडोल न डोलई गुर कै पाए सुभाए, गुरबिण सहज ना आवई लोभ मैल ना विचों जाए। क्योंकि सतगुरु दे प्यार विच ते सुभाव विच वरत्या जीव आत्मा माया वल्लों अहल होके डोलनों हट जांदा है। सतगुरु तो बिना अडोल अवस्था नहीं आउंदी ते ना ही मन विचों लोभ मैल दूर हुंदी है। खिन पल हर नाम मन वसै सब 68 तीर्थ नाए, जे एक पलक भर भी प्रभु दा नाम मन विच वस जाए भाव जे जीव एक मन एक पलक भर भी नाम जप सके ता मानो 18 तीर्थां दा इशनान कर लैंदा है। सच्चे मैल ना लगई मल लागै दूजै पाए, क्योंकि सच्चे विच जुड़े होए नूं मैल ही नहीं लगदी, मैल सदा माया दे प्यार विच लगदी है। धोती मूल ना उतरै जे 68 तीर्थ नाए, जे ओ मैल कदे भी धोतिया नहीं उतरदी भावें 68 तीर्थां दे इशनान पए करिए। मनमुख कर्म करे अहंकारी सबो दुखो दुख कमाए, कारण ए हुंदा है कि मनुख गुरु वल्लों मनमुख होके अहंकार दे आसरे तीरथ इशनान आदि कर्म करदा है ते दुख ही दुख सहेरदा है। नानक मैला उजल तां थी है जा सतगुरु माहे समाए, हे नानक मैला मन तदों ही पवित्र हुंदा है जे जीव सतगुरु विच लीन हो जावे भाव आपा भाव मिटा देवे। महला तीजा, मनमुख लोक समझाइए कदों समझाया जाए, कि जो मनुख सतगुरु वल्लों मुख मोड़ी बैठा है वो समझाया भी कदे नहीं समझता। मनमुख रलाया ना रलै पै किरत फिराए, जे उसनु गुरमुखां दे विच रला भी देवी है तां भी सुभाव करके उन्हां नाल नहीं रलदा ते पिछले कीते सिर पे कर्मां अनुसार भटकदा फिरदा है। लिव तात दोए रहा है हुक्मी कार कमाए, उस विचारे उत्ते भी की रोस, संसार विच रस्ते ही दो हन हरि नाल प्यार ते माया नाल प्यार, ते मनमुख प्रभु दे हुक्म विच ही माया वाली कार पिया करदा है। गुरमुख आपना मन मारिया शब्द कसवटी लाए, दूजे पासे हुक्म विच ही गुरमुख मन मनुख सतगुरु दे शब्द दी राही कसवटी ला के पाप परख करके अपने मन नु मार लैंदा है, भाव माया दे प्यार वल्लों रोक लैंदा है। मन ही नाल झगड़ा मन ही नाल सथ, मन ही मांझ समाए, वो सदा मन दी विकार बिरती नाल झगड़ा करता है ते सथ करता है भाव उसनु समझांदा है ते अंत विच विकार बिरती नु मन दी शुभ बिरती विच लीन कर दिंदा है। मन जो इच्छे सो लहै सच्चे शब्द सुभाए, इस तरह सतगुरु दे सुभाव विच अपना लीन करन वाला मन जो इच्छा करदा है सो लैंदा है। अमृत नाम सद पुंची है गुरमुख कार कमाए, हे भाई गुरमुखां वाली कार करके सदा नाम अमृत पीविए। विन मनै जो होरी नाल लुज ना जासी जन्म गवाए, मन नु छड़ के जो जीव शरीर आदि होर नाल झगड़ा पांदा है वो जन्म व्यर्था गवांदा है। मनमुखी मन हठ हारिया कूड़ कुसत कमाए, मनमुख मन दे हठ विच बाजी हार जांदा है ते कूड़ कुसत दी कमाई करदा है। गुर प्रसादी मन जिन हर सेती लिव लाए, गुरमुख सतगुरु दी कृपा नाल
ਮਨ ਨੂੰ ਜਿੱਤਦਾ ਹੈ, ਪ੍ਰਭੂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਜੋੜਦਾ ਹੈ। ਨਾਨਕ ਗੁਰਮੁਖ ਸੱਚ ਕਮਾਵੇ, ਮਨਮੁਖ ਆਵੇ ਜਾਏ। ਹੇ ਤੇ ਹੇ ਨਾਨਕ, ਗੁਰਮੁਖ ਸਦਾ ਥਿਰ ਹਰ ਨਾਮ ਸਿਮਰਨ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਮਨਮੁਖ ਭਟਕਦਾ ਫਿਰਦਾ ਹੈ। ਪੌੜੀ ਹਰ ਕੇ ਸੰਤ ਸੁਣੋ ਜਨ ਭਾਈ, ਹਰ ਸਤਿਗੁਰ ਕੀ ਇੱਕ ਸਾਖੀ। ਹੇ ਹਰੀ ਦੇ ਸੰਤ ਜਨ ਪਿਆਰਿਓ, ਆਪਣੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੀ ਸਿੱਖਿਆ ਸੁਣੋ, ਭਾਵ ਸਿੱਖਿਆ ਤੇ ਤੁਰੋ। ਜਿਸ ਤੁਰ ਭਾਗ ਹੋਵੇ, ਮੁਖ ਮਸਤਕ ਤਿੰਨ ਚੰਨ ਲੈ ਹਿਰਦੈ ਰਾਖੀ। ਇਸ ਸਿੱਖਿਆ ਨੂੰ ਮਨੁੱਖ ਨੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰੋ ਰੱਖਿਆ ਹੈ, ਜਿਸ ਦੇ ਮੱਥੇ ਉੱਤੇ ਤੁਰੋਂ ਹੀ ਭਾਗ ਹੋਵੇ। ਹਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਕਥਾ ਸ੍ਰੇਸ਼ਟ ਉਤਮ, ਗੁਰ ਬਚਨੀ ਸਹਿਜੇ ਚਾਖੀ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੀ ਸਿੱਖਿਆ ਦੁਆਰਾ ਹੀ ਅਡੋਲ ਅਵਸਥਾ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਉੱਤਮ ਪਵਿੱਤਰ ਤੇ ਜੀਵਨ ਕਣੀ ਬਖਸ਼ਣ ਵਾਲੀ ਸਿਫਤ ਸਲਾਹ ਦਾ ਆਨੰਦ ਲਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਤਹ ਭਇਆ ਪ੍ਰਗਾਸ ਮਿਟਿਆ ਅੰਧਿਆਰਾ, ਜਿਉਂ ਸੂਰਜ ਰਹਿਣ ਕਿਰਾਖੀ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੀ ਸਿੱਖਿਆ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਰੀ ਧਾਰਨ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਉਸ ਵਿੱਚ ਆਤਮਿਕ ਜੀਵਨ ਦਾ ਚਾਨਣ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਮਾਇਆ ਦਾ ਹਨੇਰਾ ਇਉਂ ਦੂਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਸੂਰਜ ਰਾਤ ਦੇ ਹਨੇਰੇ ਨੂੰ ਖਿੱਚ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਅਦ੍ਰਿਸ਼ਟ ਅਗੋਚਰ ਅਲੱਖ ਨਿਰੰਜਨ, ਸੋ ਦੇਖਿਆ ਗੁਰਮੁਖ ਆਂਖੀ। ਸੋ ਜੋ ਪ੍ਰਭੂ ਇਨ੍ਹਾਂ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਦਿਸਦਾ, ਇੰਦਰੀਆਂ ਦੇ ਵਿਸ਼ੇ ਤੋਂ ਪਰੇ ਹੈ ਤੇ ਅਲੱਖ ਹੈ, ਉਹ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੇ ਸਨਮੁਖ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਅੱਖੀਂ ਦਿਸ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਡਾਲੇ ਜੀ ਅਨੰਦ ਸਾਹਿਬ ਪੜ੍ਹੋ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਓ ਏਕ ਓਂਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਸਲੋਕ। ਆਨੰਦ ਪਿਆ ਮੇਰੀ ਮਾਏ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੈਂ ਪਾਇਆ, ਸਤਿਗੁਰ ਨਾ ਪਾਇਆ ਸਹਿ ਸੇਤੀ ਮਨ ਵਜੀਆਂ ਵਾਧਾਈਆਂ। ਰਾਗ ਰਤਨ ਪਰਵਾਰ ਪਰੀਆਂ, ਸ਼ਬਦ ਗਾਣ ਆਈਆਂ। ਸ਼ਬਦੋ ਤਾਂ ਗਾਵੋ ਹਰੀ ਕੇ ਰਾਉ, ਮਨ ਜਿਨੀ ਵਸਾਇਆ, ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਆਨੰਦ ਹੁਆ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੈਂ ਪਾਇਆ, ਇਹ ਮਨ ਮੇਰਿਆ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਰਹੋ ਹਰ ਨਾਲੇ, ਹਰ ਨਾਲ ਰਹੋ ਤੂੰ ਮਨ ਮੇਰੇ, ਦੁੱਖ ਸਭ ਵਿਸਾਰਨਾ। ਅੰਗੀਕਾਰ ਹੋ ਕਰੇ ਤੇਰਾ, ਕਰ ਸਭ ਸਵਾਰਨਾ, ਸਭਨਾ ਗੱਲਾਂ ਸਮਰੱਥ ਸੁਆਮੀ, ਸੋ ਕਿਉਂ ਮਨੋ ਵਿਸਾਰੇ। ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਮਨ ਮੇਰੇ, ਸਦਾ ਰਹੋ ਹਰ ਨਾਲੇ, ਸਾਚੇ ਸਾਹਿਬਾ ਕਿਆ ਨਾਹੀ, ਕਰ ਤੇਰਾ ਕਰ ਤਾਂ ਤੇਰਾ ਸਭ ਕਿਛ ਹੈ। ਜਿਸ ਦੇਹੀ ਸੋ ਪਾਵੇ, ਸਦਾ ਸਿਰ ਸਲਾਹ ਤੇਰੀ, ਨਾਮ ਮਨ ਵਸਾਵੇ। ਨਾਮ ਜਿਨ ਕੈ ਮਨ ਵਸਿਆ, ਵਾਜੇ ਸ਼ਬਦ ਕਨੇਰੇ। ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਸਾਹਿਬ ਕਿਆ ਨਾਹੀ, ਕਰ ਤੇਰਾ ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਆਧਾਰੋ, ਸਾਚ ਨਾਮ ਆਧਾਰ ਮੇਰਾ, ਜਿਨ ਭੁੱਖਾਂ ਸਭ ਗਵਾਈਆਂ। ਕਰ ਸ਼ਾਂਤ ਸੁਖ ਮਨ ਆਏ ਵਸਿਆ, ਜਿਨ ਇੱਛਾ ਸਭ ਪੁਜਾਈਆਂ। ਸਦਾ ਕੁਰਬਾਨ ਕੀਤਾ ਗੁਰੂ ਵਿਟੋ, ਜਿਸ ਦੀਆਂ ਇਹ ਵਡਿਆਈਆਂ। ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਸੁਣੋ ਸੰਤੋ, ਸ਼ਬਦ ਤਰੋ ਪਿਆਰੋ, ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਆਧਾਰੋ। ਵਾਜੇ ਪੰਜ ਸ਼ਬਦ ਤਿਤ ਕਰ ਸਫਾ ਗੈ, ਸ਼ਬਦ ਵਾਜੇ ਕਲਾ ਜਿਤ ਕਰ ਤਾਰੀਆ। ਪੰਜ ਦੂਤ ਤੁਧ ਵਸ ਕੀਤੇ, ਕਾਲ ਕੰਟਕ ਮਾਰਿਆ। ਤੁਰ ਕਰਮ ਪਾਇਆ ਤੁਧ ਜਿਨ ਕਉ, ਸੇ ਨਾਮ ਹਰਿ ਕੈ ਲਾਗੇ। ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਤਾਂ ਸੁਖ ਹੋਆ, ਤਿਤ ਕਰ ਅਨਹਦ ਵਾਚੇ। ਆਨੰਦ ਸੁਣੋ ਵਡਭਾਗੀਓ, ਸਗਲ ਮਨੋਰਥ ਪੂਰੇ। ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਪ੍ਰਪਾਇਆ ਉਤਰੇ ਸਗਲ ਵਿਸੂਰੇ, ਦੁਖ ਰੋਗ ਸੰਤਾਪ ਉਤਰੇ। ਸੁਣੀ ਸੱਚੀ ਬਾਣੀ, ਸੰਤ ਸਾਜਨ ਭਏ ਸਰਸੇ, ਪੂਰੇ ਗੁਰਤੇ ਜਾਣੀ। ਸੁਨਤੇ ਪੁਨੀਤ ਕਹਤੇ ਪਵਿੱਤ, ਸਤਿਗੁਰ ਰਿਹਾ ਪਰ ਪੂਰੇ। ਬਿਨਵੰਤ ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਚਰਨ ਲਾਗੇ, ਵਾਚੇ ਅਨਹਦ ਤੁਰੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਲੋਕ ਪਵਣ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਕਿਤਾਬ ਮਨ ਦਾਸ ਦਾ ਧਨ ਕਰੋ, ਮਾਨ। ਹਾਂਜੀ, ਦਾਸ ਕਰੋ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਸਰਾਧ ਦੋਇ ਦਾਈ ਦਾਇ ਆਖੇ ਲੈ, ਸਗਲ ਜਗਤ ਚੰਗਿਆਈਆਂ ਬੁਰੀਆਈਆਂ, ਵਾਚੈ ਧਰਮ ਹਦੂਰ ਕਰਮੀ, ਆਪੋ ਆਪਣੀ ਕੇ ਨੇੜੈ ਕੇ ਦੂਰ। ਜਿਨ੍ਹੀ ਨਾਮ ਤੇ ਆਇਆ ਗਏ ਮੁਸ਼ਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੇ ਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਤ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਪ੍ਰਭ ਆ ਗਿਆ ਜਨ ਕੀ ਅਰਦਾਸ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਤੀਨੇ ਤਾਪ ਨਿਵਾਰਨ ਹਾਰਾ, ਦੁਖ ਅੰਤਾ ਸੁਖ ਰਾਸਤਾ, ਕਉ ਵਿਘਨ ਨ ਕਉ ਲਾਗੈ, ਜਾਖੀ ਪ੍ਰਭ ਆ ਗਿਆ ਅਰਦਾਸ। ਅਰਦਾਸ ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸ਼੍ਰੀ ਭਗਵਤੀ ਜੀ ਸਹਾਇ, ਵਾਰ ਸ਼੍ਰੀ ਭਗਵਤੀ ਜੀ ਕੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦਸਵੀਂ।
ਪ੍ਰਥਮ ਭਗਤੀ ਸਿਮਰ ਕੈ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਲੇਈ ਧਿਆਏ, ਫਿਰ ਅੰਗਦ ਗੁਰ ਤੇ ਅਮਰਦਾਸ ਰਾਮਦਾਸ ਹੈ ਹੋਈ ਸਹਾਈ, ਅਰਚਨ ਹਰ ਗੋਬਿੰਦ ਨੂੰ ਸਿਮਰਾਉ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿ ਰਾਏ, ਸ੍ਰੀ ਹਰਿ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਤੇ ਆਈ ਹੈ ਜਿਸ ਜਿੱਥੇ ਸਭ ਦੁੱਖ ਜਾਏ, ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਿਮਰੈ ਕਰ ਨੌ ਨਿਧ ਆਵੈ ਤਾਹੇ, ਸਭ ਥਾਈ ਹੋਏ ਸਹਾਈ, ਦਸਵਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਪੰਥੇ ਵਾਲੀ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਸਭ ਥਾਈ ਹੋਏ ਸਹਾਈ, ਦਸਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀਆਂ ਕੀ ਜਾਗਦੀ ਜੋਤ, ਤਖਤ ਤੇ ਵਿਰਾਜਮਾਨ ਗੁਰੂ ਜੁਗੋ ਜੁਗ ਅਟਲ ਗੁਰੂ ਨਾਮ ਕੇ ਦਾਤੇ, ਤਨ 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 ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕੇ ਪਾਠ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਦਾਰ ਦਾਤੇ ਅੰਤਰ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਆਪ ਜੀ ਕੇ ਪੰਜ ਪਿਆਰੇ, ਚਾਰ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ, 40 ਮੁਕਤੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ, ਮੁਰੀਦਾਂ ਹੱਟੀਆਂ ਜੱਪੀਆਂ ਤੱਪੀਆਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਤਿਗੁਰ ਜੀ ਕਾ ਨਾਮ ਜਪਿਆ, ਵੰਡ ਛਕਿਆ, ਦੇਗ ਚਲਾਈ, ਤੇਗ ਵਾਹੀ ਦੇਗ ਕੇ ਅਨਿਟ ਕੀਤਾ, ਤਿੰਨਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਸੁਚਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਕਮਾਈ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਅੰਤਰ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਸਿੰਘਣੀਆਂ ਨੇ ਧਰਮ ਹੇ ਸੀਸ ਦਿੱਤੇ, ਮਨ ਕਟਵਾਏ ਖੋਪਰੀਆਂ, ਲੋਹਾਈਆਂ ਚਰਖੀਆਂ ਤੇ ਚੜੇ ਆਰਿਆਂ ਨਾਲ ਤਨ ਚਿਰਵਾਏ, ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਲਈ ਸ਼ਹੀਦੀਆਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੀਆਂ, ਸਿੱਖੀ ਕੇਸਾਂ ਸਵਾਸਾਂ ਨਾਲ ਤੋਂ ਨਿਭਾਈ, ਤਿੰਨਾਂ ਮਾਤਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਪਚੰਗੀਆਂ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਪਵਿੱਤਰ ਨੇਕ ਕਮਾਈ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਪਰ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਪੰਜਾਂ ਤਖਤਾਂ ਸਰਬੱਤ ਗੁਰਦੁਆਰਿਓਂ ਜੀ ਕਾ ਧਿਆਨ ਪਰ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਪ੍ਰਥਮੇ ਸਰਬੱਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੀ ਅਰਦਾਸ ਹੈ ਜੀ, ਸਰਬੱਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, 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 ਚਿਤੇ ਆਵੇ ਚਿਤੇ ਆਵਣ ਕਾ ਸਦਕਾ ਸਰਬ ਸੁਖ ਹੋਵੈ, ਜਹਾਂ ਜਹਾਂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦਾ ਰਚਿਆ ਰਿਆਇਤ, ਦੇਖ ਦੇਖ ਫਤਿਹ ਬਿਰਧ ਕੀ ਪੈਜ, ਪੰਥ ਕੀ ਜੀਤ, ਸ੍ਰੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਹਾਏ, ਗੁਰੂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੇ ਬੋਲ ਬਾਲੇ ਬੋਲੇ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖੀ ਦਾਨ, ਕੇਸ ਦਾਨ, ਵਹਿਦ ਦਾਨ, ਵਿਵੇਕ ਦਾਨ, ਵਸਾਹ ਦਾਨ, ਭਰੋਸਾ ਦਾਨ, ਦਾਨਾ ਸਿਰ ਦਾਨ, ਨਾਮ ਦਾਨ, ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕੇ ਇਸ਼ਨਾਨ, ਝਾਂਕੀਆਂ, ਝੰਡੇ, ਵੰਗੇ, ਜੁਗੋ ਜੁਗ ਅਟਲ ਕਰਮ ਕਾ ਜੈਕਾਰ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਮਨ ਨੀਵਾਂ ਮਤ ਉੱਚੀ ਮਤ ਕੇ ਰੱਖਿਆ, ਆਪ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਆਪਣੇ ਪੰਦੇ ਸਦਾ ਸਦਾ ਸਹਾਈ ਦਾ ਤਾਰ ਪਿਤਾ ਜੀ, ਸ੍ਰੀ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਅਤੇ ਹੋਰ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਗੁਰਧਾਮਾਂ ਦੇ ਪੰਥ ਤੋਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਵਿਛੋੜਿਆ ਗਿਆ, ਤਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਖੁੱਲੇ ਦਰਸ਼ਨ ਸੇਵਾ ਸੰਭਾਲ ਦਾ ਦਾਨ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰੇ ਪੰਥ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ੋ ਜੀ, ਪੰਥ ਦੀ ਆਪ ਹੀ ਰਹਿਨੁਮਾਈ ਕਰੋ ਜੀ। ਹੇ ਨਿਮਾਣਿਓ ਕੇ ਮਾਨ, ਨਿਤਾਣਿਓ ਕੇ ਤਾਨ, ਨਿਉਟਿਓ ਕੀ ਆਪਣੇ ਆਸਰਿਓ ਕੇ ਆਸਰੇ, ਸੱਚੇ ਪਿਤਾ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ, ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਅਪਾਰ ਕਿਰਪਾ ਹੋਈ ਹੈ, ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਹਫਤਾਵਾਰੀ ਦੀਵਾਨ ਜੋ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਟ੍ਰੈਜ਼ਰ ਕੋਸਟ ਵੱਲੋਂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਉਪਰਾਲੇ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਕਰਵਾਏ ਹਨ, ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਹਿੰਮਤ ਬਖਸ਼ੀ ਹੈ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ, ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਹੀ ਮੇਲ ਬਖਸ਼ੇ ਹਨ, ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਅਗਾਧ ਬੋਧ ਬਾਣੀ ਦੇ ਉਚਾਰਨ ਹੋਏ ਹਨ, ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਉਸਦੇ ਵਿਚਾਰ ਹੋਏ ਹਨ, ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਦਿਆਂ ਸੁਣਦਿਆਂ ਵਿਚਾਰ ਕਰਦਿਆਂ ਅਨੇਕਾਂ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਤਰੁੱਟੀਆਂ, ਖਾਮੀਆਂ, ਲਗਾ ਮਾਤਰਾ ਦੇ ਕਾਟੇ ਵਾਧੇ, ਅਨੇਕਾਂ ਮਨ ਦੀਆਂ ਅਣਗਹਿਲੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹਨ, ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਗੁਰੂ ਸ਼ਬਦ ਬਖਸ਼ਿਆ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਬਾਣੀ ਬਖਸ਼ੀ ਹੈ, ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਇਸ ਗੁਰੂ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਆਪ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਗੁਰਮੁਖ ਬਣਾਓ, ਆਪ ਹੀ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸਨਮੁਖ ਕਰਕੇ ਇਹ ਜੀਵਨ ਸੁਧਾਰ ਕਰਨ ਦੀ ਸੱਚੇ ਆਪ ਹੀ ਜਾਂਚ ਵਰਤਾਓ, ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਉਹ ਆਪ ਹੀ ਬਖਸ਼ੋ, ਆਪ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਿਰ ਤੇ ਮੇਰਾ ਭਰਿਆ ਹੱਥ ਰੱਖੋ, ਸਭ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਉੱਤੇ ਆਪਣਾ ਹੀ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਉਹ ਪ੍ਰਤਾਪ ਭਰਿਆ ਹੱਥ ਰੱਖੋ, ਸਿੱਖ ਪੜ੍ਹਦੇ ਸੁਣਦੇ ਸਰਬੱਤ ਲਾਹਾਵੰਦ ਹੋਣ, ਆਪਣੇ ਹੁਕਮ ਬਖਸ਼ੋ, ਹੁਕਮ ਤੇ ਚੱਲਣ ਦੀ ਸਮਰੱਥਾ ਸੋਚੀ ਦਾਨ ਬਖਸ਼ੋ, ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਤੇਰੇ ਪਾਣੇ ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਬੋਲੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਜੀ ਮਾਨਿਓ ਪ੍ਰਗਟ ਗੁਰਾਂ ਕੀ ਦੇਹ ਜੋ ਪ੍ਰਭੋ ਨਿਰਦੋਸ਼ ਸੋ ਸ਼ਬਦ ਮੇਰੇ ਰਾਜ ਕਰੇਗਾ ਖਾਲਸਾ ਆਪੀ ਰਹੇ ਨ ਕੋਏ ਦੁਆਰ ਹੋਏ ਸਰਨ ਮਿਲੇਂਗੇ ਬੱਚੇ ਸ਼ਰਨ ਜੋ ਹੋਏ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨਾਮ ਜਹਾਜ ਹੈ ਤੇਰੇ ਸੋ ਤੇਰੇ ਪਾਰ ਜੋ ਸ਼ਿਰਦਾ ਕਰ ਸੇ ਉਦੈ ਗੁਰ ਪਾਰ ਉਤਾਰਨ ਹਾਰ ਕੁੰਡਾ ਜਾ ਕੇ ਹਾਥ ਮੈਂ ਕਲਗੀ ਸੋਏ ਸੀਸ ਸੋ ਹਮਰੀ ਰਕਸ਼ਾ ਕਰੈ ਗੁਰੂ ਕਲਗੀ ਧਰ ਦਿਨੇਸ਼ ਬੋਲੇ ਸੋਨਿਆ ਸੋ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਿਰਤ ਥਿਰਤ ਪ੍ਰਵਿਆ ਕਰਿਆ ਤਾਂ ਸਰਣਾਈ ਨਾਨਕ ਕੀ ਪ੍ਰਵਿਣਤੀ ਗੁਰੇ ਆਪਣੀ ਭਗਤੀ ਲਾਈ ਸੱਜਣ ਸੱਚਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਿਰਤਾ ਹਾਮੂ ਸਾਹੋ ਜਿਸ ਪਾਸ ਬੈਠਿਆ ਸੋਈ ਹੈ ਸਭਾ ਦਾ ਵਿਸਾਹੋ ਫੋਨ ਨੰਬਰ 9569555 ਲੋਕ ਮਹਲਾ ਪਹਿਲਾ ਵੇਲ ਤਿੰਜਾਇਆ ਕਟ ਬੁਣਾਇਆ ਕਟ ਕਟ ਕਰ ਖੁੰਭ ਚੜਾਇਆ ਲੋਹਾ ਵੱਡੇ ਦਰਜੀ ਪਾੜੇ ਸੂਈ ਧਾਗਾ ਸੀਵੈ ਇਹ ਪੱਤ ਪਾਟੀ ਸਿਫਤੀ ਸੀਤੈ ਨਾਨਕ ਜੀਵਤ ਜੀਵੈ ਹੋਏ ਪੁਰਾਣਾ ਕੱਪੜ ਪਾਟੈ ਸੂਈ ਧਾਗਾ ਮੰਡੈ
हंडा सच पुराणा होवे नाहीं सीता कदे न पाटे। नानक साहेब सच्चो सच्चा पितर जाति जाता है महला पहला। सच की काती सब संसार भारत तिसकी अपर अपार। सब दे सान बखाई लाए गुण की थैक्या विच समाए। किसका कुट्ठा होवे सेख लहू लग इकट्ठा वे। होए हलाल लगे हप जाए नानक दर दीदार समाए। महला पहला कमर कटारा बंकुड़ा बंके का असवार। गरण की जय नानका मत्स्य आवा पहाड़ पौड़ी। तो सत्संगत शबद मिला जो सतगुरु चला। सत ते आयन शेष के दिन हर फरक तन पला। भगत सोहन गुण गावे गुरमुख अचला। रतन विचार मन वस्या गुरु के शब्द भला। आपे मेल मिलाए दा आपे दे बड़ियाई। महला तीसरा रतन विचार मन वस्या गुरु के शब्द भला। हाँ जी, हो गया हुक्म पूरा जी, पौड़ी तो बांध। हाँ आपे मेल मिलाएगा आपे देव बढ़ियाई। श्लोक महला पहला। वेद तिन जाया पथ मुड़ाया पट पुट पर कुंभ चढ़ाया। तुसी तुसी करना व्याख्या करने तुसी तुसी पढ़ चुके होने पहला? नहीं मैं कर देना। श्लोक महला पहला। वेल पिंजाया कत बनाया कट कट कर खुंब काट चढ़ाया। कुट कर, काट कुट कर खंब खुंब चढ़ाया। कट कुट कर खुंब चढ़ाया। लोहा वंडे दर्जी पाड़े सुई धागा सीने। यह कट पाटी सिखती सीता नानक जीवत जीवे। गुरु वेलने विच वेल के पिंजाईदा है। कत के कपड़ा बुनाईदा है। इसते टोटे करके तोड़ ली कुंभ ते चढ़ाईदा है। इस कपड़े नू कैंची कतर दी है। दर्जी इस नू पाड़दा है ते सुई धागा सिउंदा है। जिवें एक कटिया पाटिया होया कपड़ा सुई धागे नाल सीत जांदा है। तिवें ही हे नानक मनुख दी गुआची हुई इज्जत प्रभु जी सिर सलाह करन नाल फिर बन आउंदी है ते मनुख सुखदा जीवन गुजारन लग पैंदा है। होए पुराणा कपड़ पाटा सुई धागा बंधा। माहु पखु क्यों चला नाही पड़ी मोहत किछ हंडा। सच पुराणा होवे नाही सीता कदे न पाटा। नानक साहेब सच्चो सच्चा पितर जाति जाता। कपड़ा पुराना हो के पाट जाता है सुई धागा इस नु बन लेंदा है। पर एक बंधिया होया पुराना कपड़ा कोई महीना अदा महीना तब तंगदा नहीं। सिर्फ कड़ी दो कड़ी थोड़ा चिर ही हंडदा है। पर प्रभु का नाम रूप पटोला कदे पुराना नहीं होंदा। सीता होया कदे पाड़दा नहीं। उस प्रभु नाल जुड़िया होया मन उस तो टुटदा नहीं। ते नानक प्रभु प्रशंसा कायम रहना रहन वाला है। पर इस गल की कहाँ ही समझ पैंदी है जे उस नो सिमरिए। अंग नंबर 956 महला पहला। सच की काती सच संसार कारक जिनकी अपर पार। सब दे सान रखाई लाए गुण की कै विच समार। किसका कुठा होवे सेख लोहू लब निकट्ठा वे। होए हलाल लगे हक जाए नानक दर दीदार समाए। जे प्रभु दे नाम दी छुरी होवे प्रभु दा नाम ही उस छुरी दा सारा लोहा होवे।
छुरी की कहावत बहुत सुंदर होती है, एक छुरी सतगुरु देव शब्द जी साड़ ते रख के तेल कीती जाती है, ते प्रभु दे गुणा दी म्यान विच टिकी रहती है। जे शेख इस छुरी दा कुठा होया होवे, पाव जे शेख दा जीवन प्रभु दे नाम सतगुरु दे शब्द ते प्रभु दी सिफ सलाह विच भरिया होया होवे, तां उस दे अंदरों लब रूप लहू जरूर निकल जाता है। इस तरह हलाल हो के पुठा जा के वो प्रभु विच जुड़ता है, ते नानक प्रभु दे दर ते अपड़ के उस दे दर्शन विच लीन हो जाता है। महला पहला कमर कटारा बंकड़ा बंकेता असवार, गर्व न कीजे नानका मकसद आवै पार। लंक दुआले सोनी देही कटार होवे, ते सोने कोड़े दा सवार होवे, फिर भी है नानक मार ना करिए की पता है मता सिर पहार दिल पे पौड़ी। सो सत्संगत सबद मिला जो गुरमुख चला, सच प्यायन से सत्य जिन हर फर्क तन पला, भगत सोहन गुण गाव दे गुरमत अचला, रतन विचार मन वस्या गुरु के शब्द पला, आपे मेल मिलाए दा आपे दे वड़ियाई। जो मनुख गुरु दे हुकम विच तुरदा है वो सार संग आपे गुरु दे शब्द विच जुड़ा है। जिन्हां मनुखां दे पले प्रभु दा नाम रूप धन है, जिंदगी दे सफर लई खर्च है, और सदा कायम रहने वाले प्रभु नूं समझदे हन ते उसे दा रूप हो जांदे हन। बंदगी करने वाले बंदे प्रभु के गुण गाते हैं ते सोने लगते हैं, सतगुरु की मत ला के वो कडोल हो जाते हैं। सतगुरु के सोने शब्द की राही उन्होंने मन में प्रभु के श्रेष्ठ नाम की विचार आ वसदी है। भगत जनों प्रभु आप ही अपने विच मिलांदा है, आप ही उन्होंने शोभा देता है। वाहगुरु जी का खालसा वाहगुरु जी की फतेह। दादी जी चौपाई साहब शुरू करो। वाहिगुरु जी हो वाहिगुरु जी हो ओंकार वाहिगुरु जी की फतेह। पातशाही दसवीं कवि वाच बेनती चौपाई हमरी करो हाथ पैर अच्छा, पूर्ण होए चित की इच्छा तब चरणन मन रहे हमारा, अपना जान करो प्रतपारा। हमरा दिस सदा तुम पावो, आप हाते मोहे बचावो, सुखी बसा मोरो परवारा, सुख सदा करतारा। मोर अच्छा निज कर दया करिए सब पैरन को आज सिंघरिए, पूर्ण होए हमारी आशा तोर भजन की रह प्यासा। तुम्हें शार कोई अवर ना त्याओ, जो वर चाहो सो तुम पे पाओ, सेवक सिख तुम्हारे कारिया, तुम सफर तुम्हारे लाया। आप खाते मुझे उबरिया मरण काल का त्रास निवरिया, पूजो सदा हमारे पच्छा श्री अस्तु जू करियो रक्षा। राख लियो मोर आखनहारे, सहाय तुम सहाय प्यारे, दीन बंधु स्तन के हंता, तुमको गुरु चतुर्थ स्तंता। काल पाए ब्रह्मा भक्तरा काल पाए शिव जू अवतरा, काल पाए कर विष्णु प्रकाशा सकल काल का किया तमाशा। जवन का जोगी सिर कियो, वेदराज ब्रह्मा जो कियो, जवन का सब लोक सवारा, नमस्कार है सारे सारा। जवन काल सब जगत बनायो देव दैत जक्षण उपजायो, आद अंते कै अवतारा सोई गुरु समझियो हमारा। नमस्कार तिस्थी को हमारी सरल प्रजा ने आप सवारी, सीजन को सीमित जीवो, सक्रम को परमा कर दीजो। कट कट के अंतर की जानत भले बुरे की पीर पहचान, चीटी ते कुंचरे अस्थूला सब पर कृपा दृष्ट कर फूला। संतन दुख पाए ते दुखी सुख पाए, साधन के सुखी की पीर पहचान, कर कर के पत्थर की जाने। जब उद्कर करा कर तारा प्रजा तर तब देह पारा, जब आकर कर तू कब हूं तुम मैं मिलत देह तार सब हूं। जेते बदन सृष्ट सब तारे, आप अपने ही विचारा, तुम सब ही ते रहत नरालम, जानत देह तिरदा आलम। निरंकार निरकार निर्लंबाद नीलनाद समता का मूढ़ उच्चारत पेदा, जाको फेर न पावत बेदा। ताको कर पाहना मानत महा, मोर कछु तेज न जानत महा, जे को कहत सदा शिवा, नगन पार पार तेज न जानत।
आप आपनी बुध है जेती पर पिन पिन तो तेती तुम्हरा लखाना जाए पसारा के बिच सजा प्रथम संसारा। कहूँ कहूँ फूल राजा होए बैठा कहूँ सिमट भयो शंकरी कैठा सबरी श्रेष्ठ दिखाई अचंभव आज जुआ स्वरूप स्वाम्भव। जे अस्तुज तव शरणी परे तिनके दुष्ट दुखित हमें मरे पुरख जवन पग परे तिहारे तिनके तुम संकट सब टारे। तो कल को एक बार क्या है ताकि पारने के लिए आया है चाहो चाहे सब काला दुष्कर इस तरह सब काला कृपा दृष्ट तन जाहे निहर्यो ताके ताप तन क्रू हरियो रिद सिद्ध कर्मो सब हुई दुष्ट छा छुए सके न कोई। एक बार दिन तुम्हें सुमारा काल फास ते ताहे वारा दिन नाम ते हारो कहा दार दिन दुष्ट लोक ते रहा खड़ग केत मैं शरण तिहारी आप हाथ दे लिहो वारी सर्व ठाउर मोहो सहाई दुष्ट दोख ते लिहो बचाई। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह जी।